Good morning, everyone. Honorable Vice Chancellor Professor Dr. Pawan Kumar Poddar, our key speaker for this lecture series that we have started on entrepreneurship, promotion and awareness, Dr. Bimal Mavadiya sahab. Are the registrar of Vinod Bihari Mathur Financial University, Dr. Kaushal Kumar, Dean of Students Welfare, Dr. Pushpa Kumari, other teachers from various departments, head of departments, deans, and our guests from the industry and society of Dhanbad. I can see Mahendra ji is here, and many more would be coming because it is an occasion that everyone must make use of. Our students are the people from media and all others who are present here. It's actually a very important occasion, we must say, because such a renowned person and a person of such stature is here with us. And it is not only for the university and the stakeholders, but it is also for the society at large to benefit from this kind of lecture series. So today we'll be listening to our key speaker on how to export, how to go about becoming an entrepreneur, and how we can venture fields which we have not even thought of, and how our students and other people can make their contribution to the development of India. Exports is, as you know, is very, very important part of our balance of trade. If we keep importing things, then naturally the balance of trade will be not in a good position and our economic situation will not improve. Although India happens to be the second largest producer of silk, as I have come to know, but we are not the second exporter of silk. India exports only around 5% of the silk. And China, which is the largest exporter. So how this thing can be changed and the scenario can be in a different way done, that we must understand. And who other than our key speaker today, Mr. Dr. Mahawadiya, who other can explain such things? He has been the chairman also of Indian Silk Promotion and Export Council, and today he is the vice chairman over there. And on this occasion, we will take the honor to sign a memorandum of understanding with such a great organization. So we have started on this path of improvisation and development. I found this on the web.
making this university at rank with, at par with the national institutions and even maybe the international ones. So this MOU will also be done today, and all of us are aware that today is also, we must also have the Samvidhan Divas celebrated. So we'll do the honors for that. Take the oath. We have with us, I would like to make you aware, sir, the students of the Department of Management, Commerce, Economics mostly, and some of Mathematics, and some others who are also interested, because I was just discussing with them that entrepreneurship is not the field only of a few departments. It should be within you whether you want to become one. So that is what we are going to discuss. And with these words, I would like to invite my Vice Chancellor, who has been very progressive, and in fact it was his idea to start all these kinds of activities in a big way. And I think today's lecture will be really a very eye-opener for us, and we will continue this for each and every department. And each and every department will have a lecture series, so that we can do very good in our gradings, in our NAC gradings. So I most welcome our Vice Chancellor, sir, Professor Pawan Kumar Poddar, for his welcome address. Thank you. नमस्कार. आज बहुत हर्ष का विषय है हमारे विश्वविद्यालय के लिए, और इस एक ऐतिहासिक दिन आज है. एंड इनफैक्ट रियली वी फील हैप्पी एंड प्राउड मोमेंट टुडे दैट सच ए ग्रेट पर्सन, I can say the silk man of India, because he was born in silk city, that is Bhagalpur. He did his PhD on silk export. He used to export silk, and the largest silk exporter of India. He was the largest, and I think at present also he is the largest silk exporter of the India. And since many years, he has been the key person of the Silk Export Promotion Council and Central Silk Board. Indeed, he is the person who are making the policy of export, and particularly silk export from India. So I have no hesitation to say that, like Jay Kurian, who is the milkman of India, and today we have the silk man of India. I hearty welcome on behalf of Vinod Bihari Mahato Koilanchal University to Dr. Bimal Mawandia. हम अपने छात्रों को यहाँ जो बुलाए हैं, और हमारा जो विजन है, जो अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में है, कि हमको केवल डिग्री नहीं, स्किल चाहिए, कौशल चाहिए. कौशल और स्किल अगर होगी आप में, तो आप किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं. तो उसी विजन के तहत आज पहली जो सीरीज हमारी एंटरप्रेन्योरशिप प्रमोशन एंड अवेयरनेस लेक्चर सीरीज, ये पहला लेक्चर है. और सौभाग्य से है, जब शुरुआत हमारी अच्छी होती है तो उसका अंजाम भी अच्छा होता है. तो आज हमारी शुरुआत एक ऐसे व्यक्ति द्वारा हो रही है, और इस सीरीज में हम लोग आगे सोचे हैं कि हर महीने एक नए किसी इसी प्रकार के लीडर को बुलाएंगे, कभी सेविंग से, कभी बैंक से, कभी किसी को, और आप लोगों को उसका फायदा उठाना है. और चाहेंगे कि हर डिपार्टमेंट से ये जुड़े, जैसे आज का ये सीरीज जो है मैनेजमेंट
और कॉमर्स इकोनॉमिक्स से जुड़ा है। आगे हर डिपार्टमेंट आप लोग सोच करके एक सीरीज कुछ इस तरह से, कल्चर में भी किसी बड़े आदमी को बुला लीजिए आप लोग, इसी तरह से आप इंग्लिश में है, फिजिक्स में है, केमिस्ट्री में है, हम लोग एक सीरीज भी करा सकते हैं। तो आज मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ है इनका स्वागत करने का, साथ ही यहाँ बैठे हुए हमारे रजिस्ट्रार साहब DSW IPSC कोऑर्डिनेटर साहब, जिन्होंने बहुत मेहनत किया बहुत कम समय में। इनफैक्ट यह कोई प्रोग्राम पहले से डिसाइड नहीं था, ये सेंट्रल सिल्क बोर्ड की एक बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग रांची में कल हुई थी, उसमें ये आए हुए थे। तो उस मीटिंग में जब ये आए हुए थे मुझे पता लगा, और इससे मेरा जैसा कि मालूम होगा आप लोगों को पुराना परिचय था, मैंने इनसे रिक्वेस्ट किया कि आप अगर 2 घंटे का समय निकाल कर हमको दे दीजिए तो हम लोग के लिए बहुत बड़ी मेहरबानी हो जाएगी। ही इज वेरी काइंडली गिवन हिज कंसेंट कि हम जरूर यहाँ पर आएंगे, और इसके लिए हम इनका आभार भी प्रकट करते हैं, और इन्होंने अपना समय हम लोगों को दिया और रांची से ये यहाँ पर आए हैं। और हम लोग बहुत जल्दी में इस व्यवस्था को किए हैं, आपने इतनी दूर से आकर के अपना जो समय दिया, जो परेशानियाँ झेली आप यहाँ पर, उससे आपको कष्ट तो हुआ लेकिन हम लोग का मान सम्मान यहाँ बढ़ गया। इसलिए आपको हम रविन्द्रनाथ टैगोर की 2 पंक्तियाँ समर्पित करते हैं, निस्सो आमी रिक्तो आमी, आप बंगाली भी अच्छी तरह समझते हैं, निस्सो आमी रिक्तो आमी दीवारा कुछ नाही आछे शुद्धो भालो भाषा गीला मामी ताई। तो अब मेरे पास अधिक शब्द नहीं है, आप भावना को समझिए, और तमाम लोगों का मैं स्वागत करता हूं और यह निवेदन करता हूं कि आप इसका लाभ उठाइए इनके लेक्चर का। और यहां बैठे हुए प्रवीण जी और कौशल जी, इधर KM सिंह साहब, हिमांशु जी, सारे हेड डीन टीचर, सबों का मैं दिल से स्वागत करता हूं, और मैं आशा करता हूं कि यह आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगा। और इतना ही नहीं, मैं बता दे रहा हूं आपको, हम लोगों ने इनको रिक्वेस्ट किया था कि एक लेक्चर दीजिएगा जिससे कि बच्चों को फायदा हो जाए। रात में हम लोग के दिमाग में आया एक बात कि क्यों नहीं आपस में हम लोग कोई ऐसा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कर रहे हैं जिससे कि आपको भी फायदा और हमको भी फायदा हो। आप कुछ ऐसे, आपका काम है सिल्क का प्रमोशन इंडिया में, सिल्क की प्रमोशन काउंसिल का काम है प्रमोशन करना, तो उसको प्रमोट करने में हमसे जो मदद चाहिए हम करेंगे, और हमारे बच्चों को प्रमोट करने में आप हमारी मदद कीजिए। तो ये एग्री हुए कि ठीक है, आपके बच्चों को हम प्रमोट करेंगे। किस प्रकार से? तो बच्चों को एक्सपोर्ट के लिए, सिल्क के लिए ट्रेनिंग चाहिए, ये देंगे ट्रेनिंग, उसके लिए कोई सेमिनार वगैरह आयोजित करना होगा वो ये भी करेंगे, और उसको प्रमोट करने के लिए अगर हम लोगों को कोई एक प्रोजेक्ट देंगे उस पर हम लोग रिसर्च करेंगे, हमारे बच्चे रिसर्च करेंगे मार्केटिंग पर, प्रोडक्शन पर, क्वालिटी इन्हांसमेंट पर, हम डाटा जुटाएंगे कि हमारा एक्सपोर्ट क्यों कम हो रहा है, उसको कैसे बढ़ाया जा सके, ये सब काम हमारे बच्चे करेंगे, एक प्रोजेक्ट तैयार करेंगे, रिसर्च करेंगे। तो हमारी तरफ से ये आपको मिलेगा, आपकी तरफ से हमको ये मिलेगा। तो रात में ही इन्होंने इस पर हामी भरी, और अपने मातहत जो इनके दिल्ली में सेंट्रल सिल्क बोर्ड के आदमी हैं, वो रात भर जग करके एक MOU तैयार किए हैं, और सुबह हमारे पास MOU आ गया है, उस पर भी हम लोग बैठ करके अभी साइन करेंगे और आपस आप लोग को समर्पित करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं, और उम्मीद करता हूं कि आप इससे लाभान्वित होंगे। थैंक यू। अब मैं अपने वाइस चांसलर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे की स्पीकर को एक शॉल, पौधा और मोमेंटो से इनसे मेहमान नवाजी करें। सर
Dr. Samuel. To move on with the program without wasting any time, as our guest and key speaker today is running short of time, he has to go back also. So I would like to invite the Vice Chairman of Indian Silk Export and Promotion Council, Dr. Bimal Mawadia sir, to highlight and introduce a few things on entrepreneurship and export promotion. Thank you. जैसा कि प्रवीण जी ने अपने इसमें कहा था डेलीगेशन में कि ये इंडियन सिल्क एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल के चेयरमैन बहुत दिनों तक रह चुके, अभी वाइस चेयरमैन हैं, तो शायद आप लोगों के मन में क्वेश्चन उठेगा कि चेयरमैन से वाइस चेयरमैन कैसे है। तो इंडियन सिल्क एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल का ऐसा नियम है कि एक सर्टन पीरियड टर्म तक चेयरमैन रह सकते हैं, उसके बाद कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं, और चेयरमैन बाद में वही होगा जो पहले वाइस चेयरमैन होगा। वाइस चेयरमैन के बाद चेयरमैन ऑटोमेटिक प्रमोट होते हैं। तो हर बार जब जब ये चेयरमैन बने थे, पहले वाइस चेयरमैन बने, फिर चेयरमैन, फिर वाइस चेयरमैन, फिर चेयरमैन, फिर वाइस चेयरमैन, फिर चेयरमैन, तो ये कंटिन्यू चलते आ रहा है। और जब वाइस चेयरमैन रहते हैं ये, तो भी ये चेयरमैन ही रहते हैं वहाँ। यानी पिछले 20-25 वर्षों से मैं जान रहा हूँ कि इंडिया की सिल्क की कोई भी पॉलिसी बिना इनके नहीं बनती है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। रिस्पेक्टेड श्री पवन पोद्दार जी, वाइस चांसलर, विनोद कुमार महतो यूनिवर्सिटी, डॉक्टर कौशल कुमार जी रजिस्ट्रार, पुष्पा कुमारी जी डीन DSW, और प्रवीण कुमार जी, आपने तो बहुत ज़्यादा सुर में खिला दिया। मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों का कि आप लोगों ने मेरे को यहाँ पे बुलाया और कुछ बोलने का मौका दिया। मैं आगे बढ़ूँ इसके पहले मैं पूरे 48 से 50 साल पीछे जा रहा हूँ, क्योंकि आज आप लोग को सब यंग लोग यहाँ बैठे हुए हैं, कुछ इंडस्ट्री के आदमी भी हैं, प्रेस भी है, परंतु 48 साल 50 साल पहले जो मेरी जर्नी शुरू हुई वो कोई माहौल ऐसा ही था। उस माहौल में मेरे को नहीं पता था कि मैं क्या करूँगा, परंतु समय रास्ता दिखाता गया और हम आगे बढ़ते गए और एक मुकाम तक पहुँच गए। तो आज आप सब यहाँ बैठे हैं, आप लोग एक ऐसे पड़ाव पर हैं जहाँ पर कुछ आदमियों ने डिसाइड कर लिया है कि उन्हें क्या करना है, कुछ सोच रहे हैं कि हाँ हम डिसाइड कर लेंगे, और कुछ ये सोच रहे हैं कि देखा जाएगा, जो समय आएगा, जो मिलेगा सो कर लेंगे। परंतु यही समय है जब आप लोगों को अपना एक गोल बनाना पड़ेगा और अपने आप को फिक्स करना पड़ेगा, अपने मन में डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरा गोल क्या है, मेरा उद्देश्य क्या है, हम भविष्य में क्या बनना चाहते हैं। इंसान की लाइफ में तीन स्टेज होती है। पहले तो हम सिर्फ लर्न करते हैं, लर्न करते हैं, लर्न करते हैं, फिर हम वर्क करते हैं, वर्क के साथ लर्न करते हैं। जब ये स्टेज पूरी हो जाती है तो तीसरी स्टेज आती है जो लर्निंग एक्सपीरियंस हम शेयर कर रहे हैं, तो शायद मैं आज उसी स्टेज पर बैठा हूँ कि अब हमने वो पहली स्टेज दूसरे स्टेज पार कर ली और हम तीसरे स्टेज पे हम आ गए। एक सवाल उठता है कि पहले मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि एक बार हम अपने मन से आप लोग सब सिल्क वर्ड को निकाल दें। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट कैसे करें, क्यों करें, और इसमें सारे प्रोडक्ट आ गए, इवन सर्विसेज भी आ गए, नॉट ओनली द कमोडिटी, सर्विसेज भी आ गए। तो हमारी जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, अभी 2 बरस पहले बिहार में एक प्रोग्राम हुआ था
और बहुत बड़े रूप में प्रोग्राम हुआ था, 3 दिन वहाँ पे आज़ादी का 75वां समारोह मनाया गया था। तो उसमें ये डिसाइड किया गया था कि पूरे बिहार के लिए हमारी कौन सी नोडल एजेंसी होगी, नॉट ओनली फॉर सेल एनी एक्सपोर्ट प्रोडक्ट। अगर किसी भी आदमी के मन में कोई क्वेरी है, चाहे उसकी गाड़ी कहीं अटक रही है या वो आगे नहीं बढ़ रही है, तो वो अपनी चीज़ें हमें लिख सकते हैं। और हमारी काउंसिल, चाहे वो सिल से रिलेटेड मैटर हो या नहीं हो, हम उसका जवाब देंगे, ताकि आपका एक स्टार्टिंग का जो क्वेश्चन है जिसके कारण आपकी गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही है, उसका निवारण हो जाए, आप उसकी समस्या का हल आपको मिल जाए और आप आगे बढ़ सकें। एक बहुत बड़ा सवाल ये उठता है कि एक्सपोर्ट की, क्यों हम एक्सपोर्ट में जाएं, क्यों नहीं हम दूसरे चीज़ों के अंदर में जाएं? तो यहाँ पे सवाल ये उठता है, आगे मैं आपको बताऊंगा, हमारी सरकार जो है एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए बहुत कुछ कर रही है। मतलब ये समझ लीजिए कि आपकी लागत अगर 100 रुपया है, आपकी एक्सपोर्ट प्राइस अगर 100 रुपया है, तो सरकार 10 रुपये से लेके 30 रुपया तक आपको रिवर्स कर रही है। सरकार का क्या लालच है जी, सरकार क्यों करना चाहती है? तो इसके छोटे से एग्जांपल से समझिए, आपके घर में पानी का कुआं है, उस कुएं का पानी आप यूज करते हैं और आपको जितना मर्जी आप यूज करते हैं, आप उसको यूज करके आप उसको खत्म कर देते हैं, पानी उसमें कभी बना रहता है, लेकिन उस पानी की वैल्यू आपको तब मिलती है जब वो पानी अपने अड़ोसी पड़ोसी को आप थोड़ा सा वैल्यू एडिशन करके देते हैं। जब आप वैल्यू एडिशन करके देते हैं तो वो जो पैसा आपके घर में उस पानी के बदले आता है, वो एक्चुअली आपकी आमदनी है। सिमिलरली हिंदुस्तान के अंदर में इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप लोग, आपको मैंने 100 मीटर कपड़ा बेच दिया, आपको मैंने 100 किलो काजू बेच दिए, ये बेच दिए, घूमते को सारा हिंदुस्तान में आया और आपस में बेचा, उसने उसको बेचा, उसने उसको बेचा, आपने आपस में बेचा, आपस में फेंका और आपस में कंज्यूम कर दिया, उसकी कोई वैल्यू नहीं। आज का जो वर्ल्ड है, उस वर्ल्ड के अंदर में कोई भी कंट्री जो है वो सेल्फ डिपेंडेंट नहीं है, वो डिपेंडेंट है कुछ ना कुछ चीज़ों के लिए दूसरी कंट्रियों पर। वो कंट्री तो सामान चुनने नहीं देगी, वो सामान आपको लेना होगा, खरीदना पड़ेगा, उसके लिए आपको फॉरेन एक्सचेंज का खर्चा करना पड़ेगा। तो एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपके देश के अंदर में जो चीज़ अवेलेबल है, अगर आप उसको बाहर भेजते हो तो आपके पास विदेशी मुद्रा, वो विदेशी मुद्रा आपको इस लायक बनाती है कि आप अपने देश की आवश्यकता के अनुसार जरूरी चीज़ें वहाँ से मंगा सकें। और अगर हम एक्सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर हमें वही विदेशी मुद्रा ब्लैक में लेनी पड़ेगी, हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं हो पाएंगे। तो ये सबसे बड़ा कारण है कि एक्सपोर्ट किसी भी देश के लिए, हिंदुस्तान के लिए, सभी देशों के लिए क्यों आवश्यक है, क्योंकि एक्सपोर्ट जो है वो ऐसी पूंजी है जो आपके, आपको आपके बढ़पन के लिए, आपके बढ़ने के लिए जरूरी है। हमारे मोदी जी ने कहा है, उन्होंने एक्सपोर्ट को बहुत जोर दिया है, दो चीज़ें वो हमेशा बोलते हैं, एक लोकल टू ग्लोबल, मेरे ख्याल से आप सब इसका मतलब समझते होंगे कि जो चीज़ लोकल में बेकार पड़ी है उसको पूरे ग्लोबल में पहुँचा। दूसरा बोलते हैं फॉरन टू फैशन, फैशन टू फॉरन। तो आज हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, उनका एक विजन हो सकता है, उनकी सोच हो सकती है, उनकी सोच हो सकती है, उनका विजन हो सकता है, जो पूरी हम सबको करनी होगी वो नहीं करेंगे। वो एक आपको आइडिया दे सकते हैं, आपको मोटिवेशन दे सकते हैं, आपको प्लेटफॉर्म दे सकते हैं, आपको सारी चीज़ें दे सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर दे सकते हैं, लेकिन काम हम सबको करना है। कहने का मतलब ये है कि जब आप कोई भी इंडस्ट्री करते हैं, जो दूसरी इंडस्ट्रियाँ उसके अंदर में 2 आदमी 4 आदमी 5 आदमी आपके पास काम करते हैं, एक्सपोर्ट की इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें कि बहुत जल्दी अगर भगवान थोड़ा सा भी साथ देता है तो आपकी 2 आदमी की इंडस्ट्री 20 की रहती है, 20 की 200 की रहती है, 200 की 2000 हो जाती है। अगर 2000 आदमी की इंडस्ट्री हो गई तो लिटरली आप 2000 फैमिली को सपोर्ट करते हैं। तो एक्सपोर्ट से हमारे पास भी फॉरेन के पैसे आते हैं, विदेशी मुद्रा आती है, बदले में हम हमारे अंदर जो हमारे से, आज हम धनबाद की अगर बात करें, धनबाद से अगर आपकी कोई एक्सपोर्ट इंडस्ट्री चालू होती है तो साथ में इंसिलरी इंडस्ट्री हम बन जाएगी। तो यहाँ पे जब काम बढ़ेगा, लोगों को रोजगार मिलेगा, तो लाइफ का जो स्टैंडर्ड है वो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। तो
आप लोगों को जो भी करना आप करें, एक्सपोर्ट को इतना रॉकेट साइंस नहीं है, थोड़ा मेहनत करना है, थोड़ा इंटरनेशनल मार्केट के बारे में जानकार होना है, और आजकल तो भगवान ने इतना अच्छा कर दिया है कि आप लोगों को एक बटन दबाना है, सारी इंफॉर्मेशन आपके टिप्स के ऊपर गूगल बाबा आपको सब चीज़ बता देगा, आपको किसी से भी कुछ पूछने की आवश्यकता नहीं। फिर भी उसके बियॉन्ड भी कुछ है, फिर हमारी काउंसिल है, ये है वो है। पहले मैं बताता हूँ कि आप एक्सपोर्ट कैसे शुरू कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, आप प्रोप्राइटरशिप फर्म बना सकते हैं, आप पार्टनरशिप बना सकते हैं, एचईआर बना सकते हैं, प्राइवेट लिमिटेड बना सकते हैं। आपको सबसे पहले डायरेक्टर जनरल ऑफ फॉरेन ट्रेड, वहाँ पे आपको अपनी कंपनी का रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी, जो कि आपको एक आईसी कोड देगा। आईसी कोड का मतलब हुआ इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कोड। इसका पर्पस ये है कि हिंदुस्तान चाहता है, हिंदुस्तान सरकार ये चाहती है कि जो आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, अगर आपने $500 का माल बाहर भेजा तो $500 का माल आपका वापस आया है, पैसा वापस आया है नहीं आया, तो उसको कंट्रोल करने के लिए इन्होंने आईसी कोड दे दिया। जब भी आप इंपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, हर डॉक्यूमेंट में आईसी कोड का मेंशन होगा। उससे आपने क्या फॉरेन एक्सचेंज खर्चा किया, क्या फॉरेन एक्सचेंज आपने देश के अंदर मंगाया, वो रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली हो जाएगा। और ये बहुत सिंपल है, आप अप्लाई करेंगे, आपका आजकल तो मेरे ख्याल से 2 से 4 महीने के अंदर में ये आईसी कोड मिल जाएगा। उसके बाद ये जरूरी है कि जैसे हमारे इंडियन सिविल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, इस तरह की 26 संस्थाएं हैं जो अलग अलग कॉमोडिटी, जो जैसे सिंथेटिक एम्ब्रियंट टेक्सटाइल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, कॉटन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, सब फाइबर बेस्ड काउंसिल्स है। तो आप किसी एक काउंसिल के मेंबर बन सकते हो, क्योंकि बेटर ये है कि आप उस काउंसिल के मेंबर बनो जिस प्रोडक्ट को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हो, तो उससे आपको बहुत स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन मिलेगी। लेकिन सरकार ने एक नियम बना रखा है, ये सारी काउंसिल्स, जितनी भी 26 काउंसिल्स हैं प्लस कुछ ट्रेड बॉडीज हैं, तो पूरे साल बायर सेलर मीट, इंटरनेशनल फेयर्स इन इंडिया, एब्रोड सेमिनार्स, ये सब कुछ करती हैं। तो अगर आप किसी एक काउंसिल के मेंबर बन गए, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए जरूरी है, उसके रेगुलेशन के हिसाब से आपको हर काउंसिल का मेंबर बनना जरूरी नहीं है, क्योंकि एक स्टार्टअप के लिए अगर 9-10 हज़ार रुपये की मेंबरशिप है और आपको 10 काउंसिल का मेंबर बनना है तो 50 हज़ार रुपये साल का खर्चा है, 10 काउंसिल का मेंबर बनना है तो 1,00,000 रुपये का खर्चा साल का ये हो गया। इसीलिए उन्होंने एक नियम बनाया है कि आप किसी एक काउंसिल के मेंबर बन जाएं, आप मेलिंग लिस्ट में उस काउंसिल के रहोगे, लेकिन अगर दूसरी काउंसिल को एक्टिविटी अनाउंस करती है तो आप उसमें बिना मेंबर बने भाग ले सकते। थोड़ा सा मैं आपको एक्सपोर्ट का फिगर के बारे में बता देता हूँ। 22-23 के अंदर में हिंदुस्तान का ग्लोबल एक्सपोर्ट के 4.17 बिलियन डॉलर था। हिंदुस्तान सरकार ने ये टारगेट 23-24 के लिए हिंदुस्तान सरकार ने 450 बिलियन डॉलर का टारगेट किया है। पिछले 7-8 महीने से पूरे वर्ल्ड में स्लो डाउन चल रहा है। अभी हम रशिया यूक्रेन की वार झेल रहे हैं, ऊपर से ये हमास की और इजराइल की वार आ गई, तो बड़ा एक तो डर सा बैठा हुआ है। तो इंटरनेशनल मार्केट बहुत स्लो जा रहा है। अप टू अगस्त हमने इस टारगेट के अंदर में 450 मिलियन में करीब करीब 15-20% टारगेट से पीछे हैं। परंतु अच्छी बात यह है कि जो हिंदुस्तान का एक्सपोर्ट होता है वो मोस्टली नवंबर से मार्च के अंदर में ज़्यादा होता है और शुरू के 7 महीनों में कम होता है। तो हम सब ये उम्मीद करते हैं कि अगले 5 महीने इंक्लूडिंग नवंबर, हो सकता है जो हमारा शॉर्टफॉल अभी 20% का है वो या तो हम जो टारगेट दिया हुआ वो अचीव कर दें या फिर हम 5-7% पीछे रहें। जहाँ तक सिल्क का सवाल है, एवरेज में सिल्क का एक्सपोर्ट हर साल 10-12% बढ़ रहा है। बिकॉज ऑफ स्लो डाउन अगस्त तक में हम सिर्फ 2% जाते हैं, जबकि बाकी दूसरी जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल से आइटम है वो सब शुरू के 5 महीनों में 10-15% डाले। तो ये एक अच्छी खबर है कि सिल्क का प्रोग्राम जो है, सिल्क का जो एक्सपोर्ट है वो माइनस पे नहीं है, प्लस में। आप लोगों को शायद पता होगा सिल्क में 4 वेराइटी होती है, मलबरी जो कि मोस्टली बैंगलोर साइड में होती है, दूसरा है तसर,
और आप लोगों को सबको पता होगा कि बसर का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर स्टेट झारखंड है, उसके बाद एरी है, एरी जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट में मोस्टली होती है और कहीं नहीं होती है। चौथा जो है मूगा, जिसको गोल्डन यान बोलते हैं और गोल्ड के बराबर ही महंगा है, वो भी आसाम वगैरह में ही। यहाँ पर 16-17 का अगर हम डाटा देंगे तो करीब 21,000 मैट्रिक टन का प्रोडक्शन था हिंदुस्तान का मलबरी सिल्क का, जो पिछले साल बढ़ के हो गया करीब 36,000 मैट्रिक टन। लेकिन यहाँ पे एक दुख वाली बात क्या है कि तसर जो कि आपके स्टेट की चीज़ है वो करीब 5,600 मैट्रिक टन था, जो पिछले साल घटकर 1,300 टन हो गया, बहुत ज़्यादा कम हो गया। अगर हम ग्रोथ रेट हर साल 10% भी पकड़ें तो ये होना चाहिए था 8-9 हज़ार मैट्रिक टन, जो कि अब हम करीब करीब 15% पे हैं। तसर यान, तसर सिल्क जो है एक बहुत इम्पोर्टेंट आइटम है, उसका अपना करेक्टर है, इसका प्रोडक्शन गिरना नहीं चाहिए। तो आज हम एक्सपोर्ट करें यान तसर से प्रोडक्शन में इंटरेस्ट लगाए। हुआ क्या है कि 2 साल तो कोविड रह गया, फिर जो हमारे यंग ब्लड हैं उनको सेरिकल्चर से दिमाग है, तो पलायन हो रहा है, सब शहरों की तरफ जा रहे हैं, और तक जा रहे हैं, जो ट्रेडिशनल काम इसकी सेरिकल्चर की थी उसके लोगों का टेंशन कम हो गया। रिजल्ट हम 100% से 15-18% पे आते हैं। और जहाँ तक तसर का सवाल है, अभी भी प्रोडक्शन लो होने के बाद भी झारखंड जो है यहाँ से तसर के प्रोडक्ट की एक्सपोर्ट करने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा। हिंदुस्तान सरकार ने एक चीज और चालू करी है, कुछ प्रोडक्ट उन्होंने तो 150-200 प्रोडक्ट आइडेंटिफाई किए हैं, जिसको बोलते हैं GI प्रोडक्ट। इसका मतलब हुआ जियोग्राफिकल इंडिकेशन, जैसे बनारसी साड़ी है, हर जगह पर चाहे वो टेक्सटाइल हो चाहे कुछ और हो, उस प्रोडक्ट का नाम उस जगह से जुड़ा हुआ है। तो सरकार ने एक्स्ट्रा इंसेंटिव दिए हैं, इसको प्रोडक्ट टैग, उसमें GI टैग लगेगा, और ये लगेगा कि हाँ ये बनारस की साड़ी है तो उसमें आप GI टैग लगाओगे। इसका मतलब ये ट्रेडिशनल आइटम है, 2 साल 10 साल 20 साल नहीं हजारों साल से ये बनती आ रही है। तो गवर्नमेंट ने इसके लिए अलग डिपार्टमेंट बनाया, दिस इज कॉल्ड GI टैग, उसमें आप स्पेशल पैकिंग कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन करा सकते हो, और जो एरिया का पॉपुलर प्रोडक्ट है ऑलरेडी अगर लिस्टेड हो गया है GI लिस्ट के अंदर में, तब तो आप टैग लगा सकते हो। और ऐसा कोई प्रोडक्ट है तो हम उसको सरकार को प्रमोट, सरकार को GI टैग लगाने के लिए हम उनको लेटर भेज सकते हैं कि भाई ये प्रोडक्ट बहुत पुराना है, ऑथेंटिकेटेड है और ट्रेडिशनल है, आप इसको इस लिस्ट में ऐड करें। GI टैग लगने से क्या होता है कि जो विदेश के बायर है उनको लगता है कि बहुत बहुत ट्रेडिशनल चीज़ है, हजारों साल से बनी आ रही है। तो एक नॉर्मल साड़ी लेना और एक GI टैग की साड़ी लेना, दोनों में वैल्यू का फर्क हो जाता है, बिना कोई वैल्यू एडिशन किए, खाली एक टैक्स से ही बहुत फर्क पड़ जाता है। अब मैं आ रहा हूँ कि आपको कोई भी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, चाहे वो सिल्क एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल हो चाहे दूसरी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स हो, मोर और लेस सर्विसेज सेम है। क्या देंगी वो आपको? एक तो तकरीबन हर महीने, दूसरे महीने एक मार्केट रिसर्च काउंसिल करती है जो अपने मेंबर्स में शेयर करती है, ये प्रोडक्ट ज़्यादा जा रहा है, ये प्रोडक्ट कम जा रहा है, ये कलर ट्रेंड है आने वाले समय के लिए, फ्यूचर के अंदर में इन चीज़ों की डिमांड हो सकती है। तो आपको एक रेडीमेड चीज़ पहले ही मिल जाएगी, तो आप बहुत फोकस्ड उसके ऊपर में तैयारी कर सकते हो कि हाँ भाई ये मार्केट रिसर्च हमारे पास में आ गई, वी हैव टू बेस आवर प्रोडक्शन बेस्ड ऑन दीज मार्केट रिसर्च। दुनिया में बड़े बड़े फेल होते हैं आजकल, वो बड़ा अलग हिसाब हो गया है फॉरेन बाइंग का। ये नहीं कि हमने उनको 4 स्टाइल दिखाई और उनको पसंद आ गया, अच्छा ये देखो ये दुनिया में 3-4 बड़े बड़े फेयर हैं, उस फेयर्स के अंदर में वो अगले साल, जैसे आज हम बात कर रहे हैं 2023, तो इन फेयर में 2025 में क्या बिकेगा वो एक फॉरकास्ट रैंक पे दिखा देंगे। और जितने दुनिया के बाहर हैं अब उन्होंने दिखा दिया कि गुलाबी कलर फैशन में रहेगा, कल
फिर ब्लू कलर फैशन में रहेगा, आप विश्वास करें या नहीं करें। अगर आप 2025 में, और इन्होंने अनाउंस किया है कि पेल ब्लू और पेल पिंक जो कलर है फैशन में रहेगा, आप लिख के ले लीजिए कि अगर आप 2025 में विदेश जाएंगे दुकानों में घुसेंगे, आप इन दो कलर के अलावा किसका कलर भी खरीद सकते। दे फॉलो द फॉरकास्ट सो स्ट्रांगली, तो इसका नुकसान भी है, इसका फायदा ये है कि आप बहुत फोकस सिर्फ इन दो कलर पर कंसनट्रेट करो, इसको काम इस करना है, 80% लगाना है, 90% लगाना है, 10% लगाना है, 100 लोगों में, कि अगर आपका जो प्रोडक्ट है इस कैटेगरी के अंदर में फिट करता है। क्योंकि जब वो पैंट खरीदेगा, अब उसके पास पैंट ब्लू कलर का है तो शर्ट तो ग्रीन कलर में नहीं मिलेगा, टाई ग्रीन कलर में नहीं मिलेगा और मैचिंग मिलेगा। तो वो जितने प्रोडक्ट आप बॉडी में यूज़ करते हो, घर में यूज़ करते हो, दीवारों पर यूज़ करते हो, सब के अंदर में कलर कितनी वही। तो मेरा कहने का मतलब है ये जो डिजाइन कलर एंड ट्रेन, ये फॉरकास्ट हर बड़े बड़े फेयर में अनाउंस होती है, और तकरीबन पौने दो साल पहले ये मार्केट में आ जाता है, तो उसको फॉलो करना होता है। ये जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल से ये सारे अपने मेंबर्स को मुहैया कराती है, और इसके अलावा आप लोग इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसा मैंने बोला कि आज की तारीख में ये फैशन में है, कल अचानक मालूम पड़ा ये हट गया, कोई दूसरी चीज़ फैशन में, हम तो इसको फैशन में हम लगे हैं इसके पीछे में, और जब तक हम तैयार हुए मालूम पड़ा ये तो हट गया, कोई नया चीज़ फैशन में। तो ये इन्फो भी जो है आपको 5 महीना 6 महीना 8 महीना पहले हमारी काउंसिल्स के थ्रू आपको मिलती है। उसमें क्या है कि आप बहुत फोकस्ड काम कर सकते हो, विदेश में, हिंदुस्तान में जो हमारे मेन प्रोडक्ट हैं, जो आने वाले प्रोडक्ट हैं, उसकी पब्लिसिटी, वो पब्लिसिटी भी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल से। मेरा बताने का मतलब ये है कि आप इंडिविजुअल लेवल में सारा काम नहीं कर सकते, तो ये सारी चीज़ें आपको एक प्लेटफॉर्म पे काउंसिल प्रोवाइड करती है, आप उसका पार्ट बनके उसका हिस्सा ले सकते हो, उसकी बेनिफिट ले सकते हो। समय समय पर हमारी सरकार जो है नए नए नोटिफिकेशन देती है, उस नोटिफिकेशन में इंसेंटिव रेट्स बढ़ा दी, कोई प्रोडक्ट को सीलिंग कर दी, किसी प्रोडक्ट का इससे बेसी आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, ये सारी नोटिफिकेशन सर्कुलर के रूप में एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल अपने मेंबर को भेजती है, ताकि आपने ऑर्डर बुक कर लिया और आपको लगा कि हम तो जा रहे जाने के लिए, या माल आपने एयरपोर्ट या सीपोर्ट भेजा मालूम पड़ा तो एक्सपोर्ट के लिए उसका बैन हो गया, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको प्री हैंड मिल जाएगी। पॉलिसी में क्या चेंज हो रहा है ये इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलेगी। जो हमारे हिंदुस्तान का प्रोडक्ट वाइज जो एक्सपोर्ट का टारगेट क्या होना चाहिए, वो टारगेट भी जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल से अपने अपने प्रोडक्ट की सरकार को लिखेंगे। सरकार बोलती है आप करो, हमने बोला नहीं, हम 400 मिलियन डॉलर का या 1000 मिलियन 1 बिलियन डॉलर का हम एक्सपोर्ट करेंगे, सरकार बोलेगी नहीं आपको 1200 करना, आपको 1300 करना। तो वो टारगेट एक बार फिक्स होने के बाद में हम हमारे मेंबर्स को मोबिलाइज करते हैं, पुश करते हैं, उनको प्लेटफॉर्म देते हैं, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म देते हैं, ताकि वो वहाँ जाएँ, माल देखें और टारगेट पूरा करें। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी काउंसिल, आजकल सरकार जो है बहुत सारी इंसेंटिव देते हैं। आपने पूरे साल के अंदर में कितना एक्सपोर्ट किया, उसका एक एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस सर्टिफिकेट होता है जो हमारी काउंसिल देती है। उस सर्टिफिकेट्स के ऊपर व्हेन यू सबमिट टू द लाइसेंसिंग अथॉरिटी, तो आपको उसके अंदर कुछ लाइसेंस मिलते हैं, उस लाइसेंस का प्रीमियम होता है, वो भी अल्टीमेटली आपकी प्रॉफिट में काउंट होता है, या आपकी कॉस्टिंग में कम हो गया, आपकी कॉस्टिंग 100 रुपया आ रही है और सरकार ने विभिन्न तरीके से आपको 20-30 रुपया दे दिया, तो आपकी लागत 100 रुपया नहीं हुई, आपकी लागत 70 रुपया ही हुई। तो एक्सपोर्ट करने से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कितना कहाँ से कैसे मिलेगा, उसके लिए हम बैठेंगे। और अगर आपकी नज़र उसके ऊपर में है और आपके बगल वाले को नहीं पता है, तो माल आपका मिलेगा उसका नहीं मिलेगा, क्योंकि आप किस परसेंट अपना लेके चल रहे हो, तो कम सामने वाला लेके नहीं चल रहा, तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है, इसको एक ध्यान में रखने की चीज़ है और अपने आप को अपडेट करने की चीज़ है। हमारी काउंसिल साल के अंदर में 10 से 20 एक्टिविटीज करती है इंडिया के अंदर में,
इंडिया के बाहर में जो एक्टिविटी होती है उसमें हम 30 अपकमिंग एक्सपोर्टर्स को ले जाते हैं। वहाँ पे हम एक फेयर टाइप का करते हैं, एक दिन दो दिन तीन दिन का फेयर करते हैं, और सारे ट्रेड बॉडीज एम्बेसी जो रिनाउंड बायर हैं उस एरिया के उनको हम लोग इन्वाइट करते हैं और बायर वहाँ पे आते हैं। तो इसमें इसके अंदर में ये जो बायर आते हैं, क्योंकि जब हम कहीं जाते हैं और वहाँ पे 200, 400, 500 आती हैं तो आप भीड़ में खो जाते हो। जब आपको एक हॉल के अंदर में सिर्फ 25-30 आदमी बैठे हैं और आपका प्रोडक्ट पर सामने 25-30-40 बायर है तो आपको माल बेचने की संभावना ज़्यादा होती है। तो ये सब सुविधा हम प्रोवाइड करते हैं। आपको एक एग्जांपल देता हूँ, काउंसिल खाली सुविधा नहीं दे रही है, जितनी रेस्टोरेंट प्रमोशन काउंसिल है, फॉर एग्जांपल एक फेयर होता है मैजिक कोल के फेयर होता है अमेरिका में, सबसे बड़ा लार्जेस्ट फेयर अभी है जो टुडे बोलते हैं। मैजिक फेयर में अगर कोई फंड जाती है तो करीब 6 लाख रुपया तो पाँच के संचार है, टिकट का 1.5 लाख रुपया 2 लाख रुपया लग गया, प्लस रहना खाना, तो करीब करीब 9 लाख रुपया एक आदमी इस फेयर में भाग लेना चाहे तो उसको खर्चा करना पड़ेगा। और फेयर में भी ऐसा होता है कि आप पहले फेयर में जाओगे कुछ नहीं होगा, आपको कंटिन्यूसली वहाँ पर 2-3 फेयर में रहना पड़ेगा। अब आपको जान के ताजुब होगा सरकार कितना सब्सिडाइज करती है, डायरेक्टली नहीं करती, हमारे थ्रू करती है। जो फेयर 6 लाख का है वो हम लोग 3-3.5 लाख रुपये सब्सिडाइज करते हैं, 1.5 लाख रुपया सरकार एयर टिकट का, अमेरिका के अगर ट्रिप है तो 1.5 लाख रुपया सरकार अमेरिका के टिकट के पीछे एक कंपनी को दे देती है। तो जो आपका 9 लाख रुपये का कॉस्ट है वो घट के आ गया करीब 4.5 लाख रुपया, 4.5। तो ये कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं। तो इसी तरह जो हम 10-20 एक्टिविटी साल में करते हैं और अगर 26 काउंसिल को जोड़ते हैं तो साल में 500 से 1000 एक्टिविटीज होते हैं। तो आपके प्रोडक्ट स्पेसिफिक जो भी चीज़ उसके अंदर में है, चाहे वो माइका है या कुछ भी है, तो आप इस काउंसिल के इन काउंसिल्स के अंदर में जा सकते हो, इस स्कीम का बेनिफिट उठा सकते हो। हमारी सरकार है MSME, मैं लिस्ट लाया हूँ, मैं दे दूँगा, प्लस मैं कुछ एक्स्ट्रा कॉपी भी लाया हूँ, ये एक्स्ट्रा कॉपी के बाद में और कॉपी मेरे पहले 15-20 कॉपीज हैं जिसमें काउंसिल क्या प्रोवाइड करती है। उसी में एक MSME की वेरियस स्कीम आप लोग को जान के बहुत तारीफ हुई। ये स्कीम खाली इसलिए नहीं है कि आपने कितना एक्सपोर्ट किया उसका इतना परसेंट जो आपको मिले, वो स्कीम इतनी वाइड है, आपको फैक्ट्री का अपग्रेडेशन करना है उसमें पैसा मिलेगा, आपको फैक्ट्री के अंदर में डिफरेंट सर्टिफिकेशन चाहिए कंप्लायंस के लिए उसमें भी सब्सिडाइज कर रही है। मतलब कि लिस्ट इतनी लंबी है कि आप उधर हाथ रखो इधर हाथ रखो, सरकार हाथ लेके बैठी हुई है, ये करो पैसे दे, ये करो पैसे दे, 25-30 आइटम है आपको खत्म। ये लिस्ट है, इसमें सारी लिंक दी हुई है और जितनी आईडी यहाँ लिखी हुई है उतनी तरह की बेनिफिट्स अवेलेबल है। ये तो सिर्फ एक सरकार की है, MSME की 15 की लिस्ट है। मेरे ख्याल से इसके अंदर में करीब करीब 40 आइटम है जो कि आप अगर एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो आप उसको अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा एक्सपोर्ट डाटा, नो आई शुड से इंपोर्ट डाटा, आज की तारीख में विदेश के अंदर में कौन से कंट्री माल खरीद रही है, इस प्रोडक्ट को कितना उसने पिछले साल में खरीदा है, कौन सा आइटम खरीदा है, ये सारे डाटा भी अवेलेबल होते हैं। आपको उसको लेके बैठना, उसमें से टॉप 10 आइटम पसंद कीजिए, उस काम पे लिखो। विदेश जाना, आजकल वीसा की बहुत दिक्कत होती है तो काउंसिल आपको वीसा लेटर देगी, एम्बेसी से चिट्ठी मंगवा के देगी, आप लोगों को वीसा मिलने में जनरल एज ए कॉमन पर्सन जितनी दिक्कत है, अगर आप काउंसिल के थ्रू जा रहे हो प्रॉब्लम 10-15% रह जाएगी अंतिम आपका कोई ट्रैक रिकॉर्ड खराब नहीं। अगर काउंसिल आपका नाम रिकमेंड कर रही है, रिकमेंडेशन लेटर दे रही है, इन 90% केस यू विल गेट द वीसा। अब एक चीज़ आती है जो
एक्सपोर्ट और डोमेस्टिक में एक थोड़ा सा फर्क है। डोमेस्टिक में आपने दुकान खोली, इंडस्ट्री खोली, आपने काम चालू कर लिया और माल बनाना शुरू कर दिया, बेचना शुरू कर दिया। एक्सपोर्ट के अंदर में थोड़ी सी कंप्लायंसेस की आवश्यकता है, एक तो सोशल कंप्लायंस, एक क्वालिटी कंप्लायंस। इसका मतलब जो आपकी फैक्ट्री चल रही है उस फैक्ट्री के अंदर में सोशल कंप्लायंस है, आप किसी लेबर को कम पैसा नहीं दे रहे हो, मिनिमम जो वहाँ पे व्यवस्था है एक आदमी के काम करने का एटमोसफेयर बिल्कुल क्लीन और क्लियर है। फैक्ट्री के अंदर में क्वालिटी कंप्लायंस के लिए प्रॉपर टीम है कि नहीं है, आपका प्रोडक्ट चेक करने का क्या सिस्टम है, प्रोडक्ट जो आप पैक कर रहे हो उसमें क्या श्योरिटी है कि प्रोडक्ट एक्सपोर्ट स्टैंडर्ड के हिसाब से पैक हुआ है कि नहीं हुआ है। क्योंकि जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां वर्क की है, माल वॉलमार्ट है, गैप है, ये लोग डरते हैं, उनकी दुकान में ये जैकेट बिक रही है और किसी ने यहाँ बनते हुए की तो सड़क पे माल उठा रहे हैं, सड़क पे कर रहे हैं, अगर वो फोटो उठा के वहाँ भेज दी तो तुरंत वहाँ के आदमी उसको मीडिया में तुरंत वहाँ के आदमी उसको मीडिया में हाईलाइट कर देते हैं। इसीलिए ये सोशल कंप्लायंस और क्वालिटी कंप्लायंस के इन्होंने कुछ चैप्टर ऐड किए हैं टू एक्सपोर्ट, आपको ये कंप्लायंस फॉलो करने पड़ेंगे। ये कंप्लायंस में भी जो मैंने एमएसएमई का नाम लिया है उसमें अगर आप जाएंगे तो इस कंप्लायंस में जो खर्चे हो रहे हैं उसको भी वो रिवर्स कर रही है अप टू 60-80%। तो लिटरली आपका खर्चा नहीं है, लेकिन अगर आप कंप्लायंस करते हो तो हम दो आदमी खड़े हैं, एक आदमी पास कंप्लायंस नहीं है, मेरे पास कंप्लायंस नहीं है, आप बड़े बायर हो, मैं आपके पास गया, उसका पहला क्वेश्चन हो गया किस कंप्लायंसेस यू हैव, हम बोलेंगे ओके वी विल प्लेस द ऑर्डर विद यू, अदरवाइज वो जो दूसरा आदमी है उसको ऑर्डर नहीं मिलेगा। उसको ऑर्डर मिलेगी लेकिन छोटे छोटे छोटी कंपनियों को जो कि कंप्लायंस का बॉर्डर नहीं करती है, क्योंकि उनको उतनी चिंता नहीं है कि हम कहाँ से खरीद रहे हैं, कहाँ बेच रहे हैं, हमारा नाम कोई जो है मीडिया के अंदर में सोशल मीडिया पर हाईलाइट कर देगा कि ये बहुत गलत सिस्टम करने में प्रोडक्शन। इसके अलावा जो कॉस्ट मान लीजिए अगर कोई फेयर है उसमें हमने आपको बोला कि 50,000 लगेगा, 1,00,000 लगेगा, आपके पास एक रूट होगा, एक संस्था है सिल्क मार्क एसोसिएशन ऑफ इंडिया, अगर आप उसके मेंबर बन जाते हो तो जो भी कॉस्ट सरकार की सब्सिडी के बाद हम डिसाइड करते हैं वो उसमें भी 30-40% सब्सिडाइज कर देते हैं। फिर हैंडलूम एसोसिएशन है, हैंडीक्राफ्ट है, ये लोग भी अपने मेंबर्स को तो हमने बोला कि हम 50,000 रुपया चार्ज करेंगे, वो उसमें भी 30-40,000 रुपया डिस्काउंट कर देते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये कुआ है, कुएं में से पानी आप लोगों को निकालना है और इतनी ज़्यादा अवसर है, उस अवसर में क्या आपको सुख लगता है उसको विकास करना आप लोगों के हाथ। सारी इंफॉर्मेशन आपको सिल्क कॉन्सेप्ट से मिलती रहेगी। हमारे हिंदुस्तान सरकार जो है अभी विजन काम कर रही है, 2030 के विजन है और फिर उनका विजन है 2047 कि वो चाहती है कि अगले 7 साल के अंदर में हमारा एक्सपोर्ट डबल तो कम से कम हो। 2030 का विजन तो यही है कि अगर अभी हम जैसा मैंने बताया $450 बिलियन का इनका टारगेट रखा है और 23-24 तो वो चाहते हैं 2030 के अंदर 900 बिलियन को हुई जाए। फिर इन्होंने पूरे 100 साल का विजन लिया 2047, 100 साल के बाद हम कहाँ रहेंगे। हमारे मोदी जी ऑलरेडी बोल रहे हैं, आपने देखा होगा कि बहुत जल्द हम तीसरी इकोनॉमी में आ जाएंगे और अगर हमारा एक्सपोर्ट बढ़ता है, हमारी फॉरेन एक्सचेंज बढ़ती है तो ये बहुत दूर और बहुत बहुत दूर नहीं है, हम इसको अचीव कर सकते। एक बहुत बड़ी एक्टिविटी हिंदुस्तान में होने जा रही है। हिंदुस्तान में जितने फेयर आज तक होते थे टेक्सटाइल्स के, ये जितनी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स है वो सब अलग अलग करती थी, कोई 1,000 मीटर में, कोई 2,000 मीटर में, कोई 5,000 मीटर में, 100 से 200-500 बायर्स को बुला के, पार्टनर्स को बुला के। 4-5 महीना पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर जी का आइडिया आया कि वाई डोंट वी डू द बिगेस्ट टेक्सटाइल फेयर इन इंडिया। फिर हमारे जो
कपड़ा मंत्री हैं श्री पीयूष गोयल जी, जो कि हमारे वाणिज्य और इंडस्ट्री मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने इसको इनिशिएट किया। तो खुशी की बात यह है, ये जो यहाँ पे आप बैनर देख रहे हो भारत टैक्स का, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 फरवरी ये दिल्ली में होने जा रहा है, और ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट इंटरनेशनल टेक्सटाइल फेयर होगा। वर्ल्ड में जितने फेयर आज तक होते आए हैं दे आर ऑल बिलो 1 लाख स्क्वायर मीटर एरिया, ये फेयर 2 लाख स्क्वायर मीटर में होने जा रहा है, और इसके अंदर में 11 एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल इंक्लूडिंग सिल्क काउंसिल जो है इसको मिलकर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। वो नॉर्मली जैसा मैंने बोला 200, 400, 300 बायर एक फेयर में आते हैं, यहाँ पर करीब 3,500 बायर आए, 40,000 का फुटफॉल होगा, 3,000 प्लस पार्टिसिपेंट्स होंगे, प्लस विदेशी बायरों के उनके अपने स्टॉल होंगे, यहाँ पे थीम पेविलियंस होंगे, नॉलेज पार्क होगा। तो 2 लाख स्क्वायर मीटर आप इमेजिन करो, मेरे ख्याल से हम सब यहाँ जितने बैठे हैं इंडस्ट्री के लोग भी बैठे हैं, मेरे को लगता है किसी ने भी कोई एग्जीबिशन 2 लाख स्क्वायर मीटर वाला तो नहीं देखा होगा। तो ये इतिहास बनने जा रहा है और ये सक्सेसफुल रहा, तकरीबन हर साल ये होगा। इसकी इंफॉर्मेशन मैं यूनिवर्सिटी में भिजवा दूंगा, और किसी आदमी को इसमें शिरकत करनी हो, क्योंकि एक सवाल उठता है, मैंने बता दिया कि आप ऐसे मेंबर बनोगे, ये करोगे, वो करोगे, काम चालू कैसे, आपको बायर कैसे, आप अपने प्रोडक्ट का प्रचार कैसे करोगे, कैसे लोगों को मालूम पड़ेगा कि आप भी बाजार में और सामान को बेचने के लिए। इसका बेस्ट रास्ता यही है, अगर आप इंडिविजुअली बिजनेस जाते हो, अगर आप एक साथ से 2 दिन की टूर लगाते हो, उसका होटल रहना इधर उधर करके आपका 3-3.5 लाख रुपया खर्चा होना मामूली। ये जो फेयर्स हैं, बेस्ट ये है कि आपको इस तरह की एक्टिविटी हिंदुस्तान में हो रही है, जहाँ छोटे छोटे बीएसएम हो रहे हैं, बीएसएम का मतलब है बायर सेलर, ये फेयर्स हो रहे हैं, तो अगर यहाँ पे आप शुरुआत में 2-3 फेयर पे 2-3 एक्टिविटीज में भाग लोगे, सेमिनार में भाग लोगे, तो ये गारंटीड है कि आफ्टर पार्टिसिपेटिंग इन 2 or 3 फेयर्स यू विल गेट सम कनेक्शन, सम बायर्स। एक बार आपको बायर मिल गया तो ये आपके अपने ऊपर है कि आप उसको किस लेवल तक डेवलप करते हैं। जब मैंने काम शुरू किया था आज से 45-48 ईयर्स पहले, ये सेम क्वेश्चन मेरे दिमाग में भी था, फिर तो मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपके पास 2 या 4 बायर आ गए, आपको 10 या 20 की आवश्यकता नहीं, वो इक्के दुक्के चौथे पांचवें बायर ही आपकी बेड़ा पार लगा देंगे। इन लोगों में पोटेंशियल इतना ज्यादा होता है, हिंदुस्तान में आपने मेरे को माल बेचा, शायद प्रवीण जी को इतनी अहमियत नहीं हो कि आप इंद्र जी को माल बेच रहे, पांच से खरीदूंगा इंडिया में, विदेश में इसका उल्टा है। अगर मैंने बोला कि मैं वॉलमार्ट को बात बेचता हूँ, तो जितने बड़े कस्टमर्स हैं वो ऑटोमेटिकली, अरे ये तो वॉलमार्ट को सप्लाई करता है, ओके वी विल बाय फ्रॉम यू, वो आपका एक ऑटोमेटिक सर्टिफिकेशन हो गया, आपकी क्रेडेंशियल हो गई। आप उसके अंदर में अगर आपने ये दिखा दिया कि आपका जो बायोडाटा बना है, आप प्रोफाइल लिस्ट बनी है, आप जिस चीज से काम करते हो, तो वो नाम ही काफ़ी है आपको अगला बिजनेस दिलाने के लिए, नए कस्टमर्स को आपके पास आने के। तो मेरा ये मानना है कि जितने ये डोमेस्टिक फेयर्स होते हैं, सबसे कम खर्चे में आप इनके अंदर में भाग ले सकते हो, अपने प्रोडक्ट वहाँ डिस्प्ले कर सकते हो, और आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। मैंने बोला पहले फेयर में अगर आप सोच के जा रहे हो किसी फेयर में हमको इतने ऑर्डर मिल जाएंगे, तो गलत है। आप लोग को थोड़ा ये ध्यान देना होगा कि 2-4 फेयर में भाग लेने पड़ेंगे, हो सकता है शुरुआत पहले दिन हो जाए, हो सकता है शुरुआत को 2-3 दिन 4 दिन लगे, लेकिन अगर आपको किसी को छोटी सी इंक्वायरी दे दी, उसको आप लाइट नहीं दी, क्योंकि वो छोटी इंक्वायरी पिन पॉइंट है, पहाड़ बनने में टाइम नहीं लगेगा, आपके ऊपर है आप उसको पिन पॉइंट पे छोड़ते हो या आप उसको पहाड़ बनाते हो।
एक्सपोर्ट के अंदर में हम लोग आपस में बात करते हैं कि जब आप एक्सपोर्ट के इंडस्ट्री में आते हो तो आपकी दो शादियाँ एक तो होती है और दूसरी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री जो हो गई, आप अलर्ट रहोगे हर समय, आप उसके अंदर में लापरवाही नहीं कर सकते। और जो आदमी लापरवाही नहीं करेगा, जो अटेंटिव रहेगा, बहुत केयरफुल रहेगा और अपना पूरा 100% देगा, वो फेल नहीं होगा, काम मिलेगा उसको। जैसा कि पोदार जी ने बताया, तो मैंने शुरुआत किया था, मैंने कुछ साल जॉब किया, फिर मैंने अपना काम शुरू किया। तो शुरुआत के दो साल में जिनके मैं काम करता था उनको मैं सरपास कर, परंतु हम लोगों ने 18 घंटा 19 घंटा 20 घंटा काम भी किया है, ऐसे सफलता नहीं मिली। तो कोई भी काम करो, चाहे डोमेस्टिक करो, एक्सपोर्ट करो, प्राइवेट इंटरप्राइज में जाओ, पब्लिक में जाओ, कहीं भी जाओ, आपको देना तो 24% पड़ेगा, 100% देना पड़ेगा। मैंने छोटा सा ब्रीफ दिया है, फिर भी किसी कमरे में कोई भी क्वेश्चन है तो आई विल बी हैप्पी टू आंसर। जरूर प्लीज पूछिए। थैंक यू वेरी मच फॉर योर एक्सप्लेनेशन। यू हैव मेंशनड एमएसएमई। एमएसएमई मींस माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस। आई बिलोंग टू फिजिक्स डिपार्टमेंट। यस। सो इन इलेक्ट्रॉनिक्स चिप्स we know micro, we know small and minor also. Now, how can you define which quantity can belong to MSME, number one, and number two, what is the upper limit of exporting to MSME? MSME is only the ministry. What I have told you about this, they have given certain schemes. In these schemes, they have specified how you can avail these schemes. Maybe it's a turnover criteria, maybe it's export criteria, everything is defined there. So, when you say micro, small, so for all these categories, they have defined the turnovers. They have defined the turnover. If you are doing this turnover, you fall in this group. If you do this turnover, you fall in this group. So, based on your turnover, you fall in that group. And based on your turnover and your group, you can avail these benefits. Because mostly the schemes are for the small and mediums. Now, you are doing 5,000 crore export, and you are saying, I have 5,000 crore export. So, everyone will stop it. जो स्मॉल है उसको ज़्यादा बेनिफिट है, जो मीडियम है उसको उससे कम बेनिफिट है, बड़ों के लिए कुछ भी नहीं है, बड़ों के लिए कुछ भी नहीं। जो 400-500 करोड़ का एक्सपोर्ट करते हैं उसके लिए कुछ नहीं। मैक्सिमम जो स्कीम है स्टार्टअप्स अप टू 1 करोड़ 50 लाख, मतलब यूट से बिलो 20 करोड़, बिलो 30 करोड़, फ्रॉम 0 to 30 करोड़। क्या बैंक फाइनेंस में कौन से सपोर्ट करती है? देखिए ऐसा है, हमारी सरकार ने स्टार्टअप्स के लिए अलग से बहुत सारी चीज़ें बोली है, और ऑफ द रिकॉर्ड में आपको बोल सकता हूँ कि वो उतना इजी नहीं है। लेकिन जब कोविड हुआ था तो हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने सारे बैंकों को एक इंस्ट्रक्शन दिया था। जब मैंने बोला कि जो स्टार्टअप है बैंक वाले आपको बोलेंगे क्वार्टर दो तो देंगे, तब उन्होंने ये इंस्ट्रक्शन दिया था सारी बैंकों को। मान लीजिए मेरी एक फर्म है, मेरी 100 करोड़ रुपये की लिमिट है, मान लीजिए, तो सरकार ने ये बोला है कि इस 100 करोड़ के ऊपर में आप 20 करोड़ रुपया इनको फाइनेंस कर सकते हो विदाउट एनी फर्दर कॉलेक्टर, नंबर वन। एंड इसका भी जो इंटरेस्ट रेट होगा कम होगा, और इसका जो पेमेंट टर्म होगा, रीपेमेंट टर्म होगा, दैट इज डिवाइडेड इनटू 2 इयर्स और 3 इयर्स। तो आपकी जो एग्जिस्टिंग टर्म है उसको बोलते हैं ECLGC स्कीम। अगर आप बैंक से पूछोगे तो बता देंगे। तो आपकी जो एग्जिस्टिंग, बट ओनली फॉर एक्सपोर्ट, नॉट फॉर द डोमेस्टिक मार्केट, तो आपकी जो एग्जिस्टिंग स्कीम है उसके अंदर में टू दैट लिमिट
without any collateral, without any anything, and at reduced interest rate and with longer payment repayment term, you can help. आप ले सकते न्यू इंडस्ट्री का मैंने बोला ना कि सरकार हर जगह बोल रही है लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड इट इज नॉट इन प्रैक्टिकल. आपने एक्सपोर्टर को क्या क्या सुविधा सरकार देती है वो एक्सपोर्टर बहुत सारे एक्सपोर्टर नहीं जानते हैं, उसके लिए आपने कहा कि काउंसिल्स जो होती है वो मदद करती है. बहुत सारा आपने कहा कि कुआं में पानी उसको निकालने वाला चाहिए, उस पर सहयोग आप लोग करते हैं, ये तो बहुत अच्छा से आपने समझाया. लेकिन एक्सपोर्ट अगर हमारा बच्चा रो है तब तो कुछ नहीं जानता है. एक्सपोर्ट शुरू कैसे करें, तो आपने शुरुआत में कहा था कि सबसे पहले DGFT में रजिस्ट्रेशन कराना होगा, फिर IC कोड लेना होगा. IC कोड लेने के बाद आप दूसरी तरफ चले गए, उसके बाद का प्रोसेस थोड़ा बच्चों को बता दीजिए कि DGFT में रजिस्ट्रेशन पहला काम, दूसरा काम IC कोड, फिर शायद RBI में कुछ लेना हो, या उसके बाद क्या क्या स्टेप है जिससे वो एक्सपोर्टर बन जाए. मैं बता दूँ, सबसे पहले कुछ भी करने के पहले आप अपने आप को कहीं देखते हैं आप क्या करना चाहते. जब हम एक्सपोर्ट की बात कर रहे हैं तो एक्सपोर्ट के लिए एक प्रोजेक्ट लिए 10,000 रुपये, आप सोचिए आपको क्या लगता है. आपका विजन दो एक आपकी पर्सनल लाइकिंग की बात, जैसे मैं कहता हूँ मेरी सिल्क के प्रति लाइकिंग है, ओके मैं सिल्क पर कंसंट्रेट करूँ. दूसरा अगर हो सकता है कि आपकी एरिया में क्या चीज़ बहुतायती मिलती है जो झारखंड में अवेलेबल है लेकिन झारखंड के बाहर जाते हैं थोड़ी महंगी है, तो आपको थोड़ा सा ये अपने आप को एनालिसिस करना पड़ेगा कि मेरी क्या पसंद है और हमारे को यहाँ पे इजीली अवेलेबल क्या है. फिर आपको थोड़ा स्टडी करना पड़ेगा. अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो ऐसे पीस ऑफ पेपर हम देखने को एक्सपोर्ट नहीं हो सकता है, थोड़ा हमको उसको वैल्यूएडिशन सोचना पड़ेगा. इसका मतलब ये हुआ कि जैसा मैंने शुरू में बोला डिजाइन ट्रेन इंटरनेट और आजकल इतनी ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल है ऑफलाइन ऑनलाइन, यू हैव टू स्पेंड सम टाइम ऑन दैट टू गेट इंट्रोड्यूस योर सेल्फ विद दैट. तो दूसरा पहला लाइन में ये हो गया कि आप करना क्या चाहते, ये आपको सॉफ्ट. एक बार जब IC का आपका रजिस्ट्रेशन हो गया उसके बाद आप एक्सपोर्ट करने लायक फर्म हो गए, तो दूसरा काम आपका है एक काउंसिल अपने इंटरेस्ट की आप चूज कीजिए. अगर आप सिल्क करना चाहते हो, आप टेक्सटाइल करना चाहते हो, आप इलेक्ट्रॉनिक्स करना चाहते हो, व्हीकल्स करना चाहते हो, राइस करना चाहते हो, मीट करना चाहते हो, तो उस सब के अलग अलग काउंसिल अलग अलग बॉडी है, तो उन बॉडीज को आप कॉन्टेक्ट करके वहाँ पे आप पहले इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से शुरू करें. इसमें सबसे ज़्यादा जरूरी कि आप चेक करिए तो उनकी विद इन इंडिया क्या एक्टिविटी है, क्योंकि मैं यहाँ बैठा हूँ मैं तो पुणे का मैडम हूँ, मेरे को तो कुछ भी नहीं पता है. तो जब तक हम थोड़ा बाहर नहीं निकलेंगे तो फर्स्ट स्टेज में आप हिंदुस्तान में जो फेयर एक्टिविटी हो रही है उसमें भाग नहीं भी ले रहे हैं भाग. मान लीजिए आपने फंड नहीं बनाई, आपने IC रजिस्ट्रेशन नहीं किया, कुछ भी नहीं, फिर भी अगर आप फ्यूचर में सोचते हो करने करना है तो आप एक दिन का समय निकाल के मोस्टली फिर दिल्ली में होते हैं, आप दिल्ली जाते हैं, आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है लेकिन आप वहाँ जा कर के एक फेयर को सुबह से शाम तक देखते हैं और क्या देखना है किस तरह के आदमी वहाँ पे आए हैं, आपको वेशभूषा से मालूम पड़ता है, उन्होंने क्या डिस्प्ले किया, कैसे डिस्प्ले किया, किस तरह के आदमी वहाँ पे आ रहे हैं, कैसी कंट्री के आदमी वहाँ पे आ रहे हैं, आपको एक अंदाज लग जाएगा. आपको ये भी अंदाज लग जाएगा कि उन दोनों आदमी आमने सामने बैठ के आप 10 मिनट साइड में खड़े होकर वॉच करें हाउ दे आर डीलिंग ईच अदर, क्योंकि खाली ये सब चीज़ें सीख के नहीं आती, सीखना पड़ता है हाउ दे आर डीलिंग ईच अदर. तो जब आप एक दो फेयर में एज ए डिजिटल में जाएंगे तो आपको इससे हेल्प. तो मेरा ये मानना है कि आपने द कंपनी स्ट्रॉन्ग, आप काउंसिल के मेंबर बन गए, IC आपने ली, आप एक दो फेयर को विजिट करें, बेटर है पार्टिसिपेट करें, यहीं से आपका दिमाग पूरा खुलेगा और आपको पूरी चीज़ मालूम पड़ेगी. ये की है, अगर आपको बाहर चाहिए
घर बैठे नहीं मिलेगा, नेट के ऊपर में मान लीजिए मैं खरीदार हूँ विदेश में जर्मनी के अंदर, आप विश्वास करें मेरे पास सुबह से शाम तक 50 चिट्ठी आ जाती है, चिट्ठी की ऑफर सब आ जाते हैं। अब या तो वो काम करे 50 चिट्ठी फोन पर, रिजल्ट क्या होता है हम ही रिस्पॉन्स कर जाते हैं, वो 50 की 50 चिट्ठियाँ डस्ट नहीं करती, ही विल नॉट वॉक यू। तो जब तक आपका फिजिकल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, आपस में इंट्रैक्शन नहीं होगा, तब तक ये संभावना कम है। मतलब आप नेट से चिट्ठियाँ लिख लेकर के बाहर, मेरा अपना मानना है मिल सकते हैं बट कम, पुराने ज़माने में मिल जाते हैं, उस समय कॉरेस्पॉन्डेंस इतनी फास्ट नहीं थी, एक पैकेट बनाया सैंपल लगाया चिट्ठी लिखी भेज दी, बट 10 आदमी को तोड़े आपको 10 लाख आदमी नेट पर ऑफर भेजे, 20 लाख आदमी नेट पर ऑफर भेजे, तो बायर्स आर फेड अप। जैसे वो देखते आपको उनको लगता है मेरी फाइल में स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा, डिलीट कर डिलीट कर। तो फिजिकल इंट्रैक्शन एंड फिजिकल कॉन्टैक्ट की तरह फिर आपकी जर्नी यहीं से शुरू हुई। और किसी को कुछ अगर कोई क्वेश्चन हो, पीछे इतने बच्चे बैठे हैं, किसी को कुछ पूछना हो तो फील फ्री। आगे आगे ये आवाज नहीं आ रही, आगे आ रोजगार। बहुत सिंपल है, पहले तो आप छोड़ दीजिए कि आप बोलिए मत कि हम बेरोजगार हैं या हमारे पास साधन नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, आप खुद में अपने आप में बहुत रोजगार जी को पता है। जब हमने काम शुरू किया था 18 साल तक मेरी कंपनी हाइएस्ट एक्सपोर्टर थी, और जहाँ पे आप खड़े हो शायद वहीं पर मैं नहीं, तो आप खुद अपने आप में बहुत बड़ी पूंजी हो, आपको अफोर्ड कर दो चीज़ें हो सकती हैं। अगर आपके मन में ये इंटरेस्ट है कि मेरे को काम करना है, और आपके पास में एक तो आपको अपने आप को मेंटेन करना है, परिवार को मेंटेन करना आपके लिए खर्चा चाहिए, प्लस एक नया काम शुरू करने के लिए पूंजी चाहिए, तो मेरा सुझाव है 2-4 साल आप जिस लाइन में काम करना चाहते हो वैसे फर्म को ज्वाइन करें, वहाँ पे अपने आप को सिस्टम से एजुकेट करो, अपने आप को काम सिखाओ, तो आपकी जो पारिवारिक आवश्यकता है वहाँ पे आप काम करोगे, आपको कुछ न कुछ पैसे मिलेंगे 2-3 साल 4 साल के अंदर में। जैसे आप कभी यहाँ कॉलेज यूनिवर्सिटी ही आ रहे हो, आपने बोला हमारे पास साधन नहीं है, फिर भी आप यूनिवर्सिटी आ रहे हो, यूनिवर्सिटी का जो मिनिमम रिक्वायरमेंट आप खर्चा कर रहे हो वहाँ पर 22 लाख है, आप समझ लीजिए आपका जो एजुकेशन पीरियड है 3 साल प्लस 3 साल 6 साल, यहाँ पे आपको डिग्री मिलेगी वहाँ पे आपको एक्सपीरियंस, तो 3 साल यहाँ पे आप खर्चा करके आप डिग्री ले रहे हो, वहाँ पे 3 साल वो पैसा आपको देगा, आपको वो डिग्री जब आपको मिल गई और आपको अगर नॉलेज मिल गया, एक्सपोर्ट इंडस्ट्री में तो बहुत बड़ा फायदा है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको सब कुछ करना है, अगर आप काम ला सकते हो तो 10 आदमी आपके पीछे आएंगे, आपको अपने आप से देंगे, समझ गए मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। अगर आप में ये क्षमता है, आप सामने वाले को बताओ कि भाई मैं इतने साल से 3 साल से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री हूँ, मैंने ये सीखा मेरे एक कॉन्टैक्ट्स हैं, मैं इसके ऊपर वर्कआउट कर सकता हूँ इनिशियली, भाई ये रेशियो है, आप मेरे को साथ में लो या मेरे साथ में लो, आप फाइनेंस करो, काम नहीं करो, दीज आर ऑल पॉसिबल। ये नहीं है कि ये हम इसमें एकदम बिल्कुल ब्लैंक हैं, तो जब आदमी ऊपर से नीचे आता है तो बिल्कुल असहाय होता है, उसके पास कुछ भी नहीं होता है, फिर आप देखो उसी में से टाटा बिरला बन जाते हैं। तो आप अपने आप को यह मत बोलिए कि मेरे पास साधन नहीं, आप अपने आप पे सबसे बड़े साधन, बस आपका एनर्जी बरकरार रखिए और आगे। हाँ जी जरूर, हमारा फैमिली को बिजनेस वगैरह का माइका माइंस वगैरह का, तो क्या अभी कोई स्कोप है क्योंकि आप तो कंपनी से वापस? जहाँ तक मेरे को पता है माइका के बारे में,
आपको पता है झारखंड वाज रूलिंग इन माइका एक्सपोर्ट्स फॉर साइंस बैन। मैं खुद भी कुछ आदमी को जानता हूँ जो माइका किंग होते थे झारखंड के अंदर। जितना मेरे को पता है ये जितने किंग थे सब फर्स्ट पे आ गए सारे के सारे। तो मैं उतनी डिटेल तो नहीं जानता लेकिन जरूर कुछ ना कुछ ऐसी बड़ी चीज़ें हुई है तो जितने सब आज पे थे सब फर्स्ट पे है स्पेशली फॉर माइका। मतलब उनसे मतलब डिटेल मेरे को नहीं मालूम है परंतु अगर आप बोलोगे आई लास्ट माई ऑफिस दे विल चेक एंड रिवर्ट बैक टू मैं बताऊंगा। जरूर आइए ना आइए ना। ऑन बिहाफ ऑफ माई स्टूडेंट्स और जिनके करियर आगे बनने वाला है उनके बिहाफ पर मैं एक चीज में करना चाहता हूँ। क्या हम लोग यहाँ एक इस तरीके से एक बहुत अच्छा लेक्चर हुआ तो ये आई ओपनर था। अभी तक हमारे स्टूडेंट्स यही जानते हैं कि बस पढ़ाई लिखाई करो कोई ना कोई बोला 3 साल आप डिग्री पैसा देके ले लो 3 साल पैसा देके डिग्री लो पैसा लेकर बहुत डिग्री लो और उसके बाद आगे बढ़ो जहाँ बढ़ो। तो अगर हम लोग इसको थोड़ा और एक्सटेंसिव वे में करें एक्सपोर्ट किस किस फील्ड में संभव है हमारे झारखंड के रेवेन्यू में उस विचार से अगर हम लोग एक बड़ा वर्कशॉप करते हैं 3-4 दिनों का तो आपके तरफ से कुछ सपोर्ट मिल पाएगा इन द सेंस ऑफ रिसोर्सेज मतलब फंडिंग का मैं नहीं बोल रहा हूँ तो रिसोर्स पर्सन जो हम लोग को थोड़ा सा गाइड करें और अगर एक एग्जीबिशन जैसे मैडम ने कहा तो उनका प्रश्न बता हुआ पहला क्वेश्चन ये है कि दीज एग्जीबिशन वी आर डूइंग फॉर होम तो डोमेस्टिक की बात एक अलग है बट वी आर डूइंग दीज एग्जीबिशन फॉर द इंटरनेशनल मार्केट तो वी हैव टू सी वेदर द इंटरनेशनल पीपल विल बी एबल टू अराइव एट द डेस्टिनेशन ऑफ द फेयर। अगर वो नहीं आ सकते तो पर्पस नहीं है पहला बात की थी तो हमें यह ध्यान रखना पड़ेगा। और डोमेस्टिक में तो कोई स्ट्रोक ही नहीं आपको कितने मर्जी आप फेयर कीजिए मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ। पहली बात तो जो आप सेमिनार बोल रहे हो एक दिन काफी सुबह 10 बजे से लेकर 7 बजे अगर आप इस तरह का कोई सेमिनार करना चाहते हैं all inputs will be provided in respect of all product not only person by my company and we will send a team here whenever you want to be working on we will arrange everything aapko khali jo impression aati hai usko bulana baki hum aate hain। और एक और सर मैं अभी स्टूडेंट सेंट्रिक हूँ जी हाँ जी हाँ तो रेवेन्यूज का करियर था बन चुका आप एक्सपोर्ट में नहीं जा पाएंगे लेकिन हमारे स्टूडेंट्स अभी बहुत जगहों पर जा सकते हैं उनके तरफ से मैं पूछना हमारे यहाँ बहुत सारे गांव और रूरल एरिया से भी बच्चे पढ़ते हैं डिफरेंट कॉलेजेस में तो उनके पास इतना एवेन्यूज नहीं है इतना ओपनिंग्स भी नहीं है इतना ब्रेकथ्रू को नहीं मिला है कि वो दिल्ली के प्रगति मैदान पे भी कोई ट्रेड फेयर हो रहा है वो भी देख सके। मेरा तो किस्मत अच्छा था दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ा तो ट्रेड फेयर समझा देखा था तो क्या इनको कुछ सपोर्ट मिल सकता है जो अपकमिंग स्टार्टअप्स के लिए एंटरप्रेन्योर्स के लिए बने हुए तो इनको कुछ मार कुछ लोगों को लिमिटेड लोगों को कुछ हम ये व्यवस्था कर सकते हैं जी कुछ सेलेक्टेड आदमी से बना दिया है तो 2 आदमी 4 आदमी 6 आदमी हम काउंसिल की तरफ से इनको स्पॉन्सर कर सकते हैं ताकि वो मेरे को देखें एक दिन 2 दिन 3 दिन रहें वहाँ पर और विजिट करें और उसके बाद वापस आके उनका एक काम रहेगा एक ही शर्त पर स्पॉन्सर के थ्रू जब वो 3-4-5-6 आदमी वापस आएँ बिल्कुल इस तरह का सेमिनार हो वो यहाँ पर खड़े हों और वो अपना एक्सपीरियंस दे दें। सर ये तो लेक्चर सीरीज का आपका पहला लेक्चर है ये तो कंटिन्यू रहेगा वो ठीक है बस आप मेरा बात समझ गए अगर आप 2 आदमी को ट्रेनिंग देते हो जब तक वो बदले के हिसाब से वो ट्रेनिंग नहीं देते उस ट्रेनिंग का कोई फायदा नहीं वो हम लोग गारंटी लेंगे। यस तो हम 2-4-6 आदमी का हमारी काउंसिल थोड़ा आगे आ जाइए आवाज़ नहीं आएगी स्टार्टअप करना चाहें स्पेशली सेल्फ के अगर वो करना चाहें तो झारखंड में उसको हमारे यहाँ
सवाल को कुछ दूसरे हम नजर कर सकते हैं जी। और वो व्यक्ति जो स्टार्टअप करियर सिर्फ पे करना चाहते हैं, सर क्या सपोर्ट हो सकता है? तो देखिए, ये आपको देखते हो पहले झारखंड स्टेट गवर्नमेंट का स्टार्टअप्स के लिए क्या स्कीम है, आपको चेक करना पड़ेगा। आप अगर बोलेंगे तो हम चेक करके बता देंगे, वी कैन चेक एंड वी कैन कम बैक। दूसरा क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है स्टार्टअप का जो भी स्कीम है, लेकिन स्कीम में ज़्यादा कुछ है नहीं। तो जो मैंने पहले जो बातें बोली है स्टिक वही करना पड़ेगा, दे शुड लर्न एंड देन दे शुड स्टार्ट। मेरा ये मानना है भी यहाँ पे झारखंड स्टेट का स्टार्टअप्स के लिए क्या बेनिफिट है, आप भी चेक कर सकते हो। आज आस्क माय ऑफिस टू चेक एंड सेंड इट ओवर। एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ, आई विल शेयर द एडिशनल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नंबर ऑफ माय एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल विथ यूनिवर्सिटी विच विल बी हैंडी ऑलवेज टू देम, एंड उसके बदले में आप लोगों के पास नहीं। तो ये नहीं कि आज का सेमिनार हो गया, बात खत्म हो गई, चीज़ खत्म हो गई, नहीं। आने वाले समय में जब भी आप लोगों को मन में कोई जिज्ञासा है, जैसे अभी आप पूछ रहे हो, फील फ्री टू राइट देयर, आई प्रॉमिस ही विल रिप्लाई यू इन टू वर्किंग डेज। आप कभी भी पूछ सकते हो, आई विल गिव यू द डिटेल्स, एंड दो वर्किंग डे के अंदर में आपको जवाब मिल जाएगा। जितने भी क्वेश्चन आपके हैं, don't hesitate, please ask, he will reply. Sir, I have a question. और मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल की जो स्कीम है फॉर ट्रेनिंग और सेंट्रल स्किल बोर्ड, तीन संस्था का नाम मैं आपको बता रहा हूँ, आप नोट कर दीजिए। सेंट्रल स्किल बोर्ड वो भी ट्रेनिंग को पैसा देती है, एक मैंने बोला मिनिस्ट्री, इसके अंदर में दे रियली गिव। अगर आप 100-200 आदमी का ट्रेनिंग करना चाहते हो तो नॉट ऑन रेगुलर बेसिस, अगर एक आप कैंप कर रहे हो, उस कैंप में आपने एक दिन दो दिन के लिए 100 को आदमी से बुलाया है, तो आई थिंक लिटरली दे कवर एट एवरी एक्सपेंस, नॉट परमानेंट। फिर आप एक महीने दो दिन बाद फिर कर सकते हो, दैट इज कवर, दिस इज कवर। आप यहाँ से ले रहे हो आपको रिफंड हो। इसका मैं जवाब दूँ, जब मैंने अपना काम शुरू किया था पहले ही दिन मेरे पास 2 लाख का ऑर्डर आ गया, मेरे पास 2 रुपये। मेरे पास पहले ही दिन 2 लाख पीस के ऑर्डर आ गए, मेरे पास 2 रुपया भी नहीं था। व्हाट आई हैव डन, आपको थोड़ा रिसोर्सफुल होना पड़ेगा। हमारे 2-3 मित्र थे, तो मैंने उसको बोला कि भैया देखो ऐसे ऐसे 2 लाख पीस का ऑर्डर है, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं इसको बना नहीं सकता, क्या करूँ। तो उन्होंने मेरे को पूछा प्रपोजल दे, बोला माल मैं बनवा दूँगा, 1 लाख पीस तुम एक्सपोर्ट कर देना, उसकी प्रॉफिट तुम्हारी, 1 लाख पीस मैं एक्सपोर्ट करूँगा, उसकी प्रॉफिट मेरी, फाइनेंस सारा तुम करो। आई शुड से वो ब्रेक थ्रू था मेरे लिए, ही एग्री। 1 लाख पीस उसने, मैंने माल सारा मैंने बनवाया, फाइनेंस सारा उसने दिया, 1 लाख पीस उसको दे दिया, उसकी कंपनी के नाम से आ गया, उसने एक्सपोर्ट कर दिया 1 लाख। वो 1 लाख पीस की मार्जिन इतनी बड़ी थी कि मैं सर्वाइव। तो आपके पास अगर माल बेचने की कैपेसिटी है तो ह्यूमन बॉडी में सिर्फ ब्लड चलता और कुछ नहीं चलता, अगर आप माल बेच सकते हो तो आप सब कुछ कर सकते, दुनिया पीछे आएगी, आप दुनिया आपके पीछे। बहुत सिंपल प्रोसेस है, वो हम डॉक्यूमेंट भुला सकते, मैं भेज दूंगा अभी से, आप अपनी यूनिवर्सिटी से कनेक्ट कर लीजिए और आप DGFT के साइट पे भी जाओ, बहुत सिंपल रिक्वायरमेंट है, वेरी वेरी सिंपल रिक्वायरमेंट है, आई थिंक 48 आवर्स ये विल गिव यू गाइस। मैंने अभी अभी बोला ना कि नंबर जब भी हो आई विल कीप द कॉन्टैक्ट डिटेल टू द यूनिवर्सिटी
they will circulate to all the persons present here, including this MSME paper. And any query, including me, मेरे साथ एक प्रॉब्लम है, अगर आप मेरे को नंबर फोन कर रही हो तो पहले अपना नंबर नाम भेज दो, अगर वो अननोन नंबर होगा तो शायद नहीं उठेगा, अगर फाइन हो तो नंबर देना है, और आप मेरे को फोन मेरा नंबर भी दे है इसके अंदर में है, इसके अंदर में है, आप प्लीज बोल दो। अगर हम लोग कोशिश करके यहाँ ट्रेनिंग का एक वो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ ट्रेनिंग करवा सकते हैं, हाँ हो सकता है, हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। Yes. What is the major export failure that we have faced? Please come back. Sorry. अगली बार से एक बाइक भी मंगवा लेना। Yes. My question is that what are the major export barriers? Like international export करने time में क्या major export barriers हैं जो हम face? ये बहुत बड़ा question है। क्या था question है? जो चीज मेरे मन की नहीं हो रही है वो trade tariff barriers। You got my point? ट्रेड जो है, इंडस्ट्री जो है, वो ऐसे ही प्रेजेंट करती है। मेरा माल यहाँ से बॉम्बे जा रहा है शिपमेंट लोड होने के लिए, दो दिन लगना चाहिए था, तीन दिन लग गया, चार दिन लगे इससे कैरी पे। हमने शिपिंग बिल फाइल किया एयरपोर्ट के ऊपर में माल कस्टम में पास होने के लिए, आज पास हो जाना चाहिए, नहीं आया, कल पास हुआ, एक दिन लेट हो गया, बाहर ने ऑर्डर कैंसिल कर दिया, बिका चो वन डे दिस इज कैरी पे। तो दिस इज अनलिमिटेड, इफ यू सी इट निगेटिव देर आर टू मेनी, if you don't see negative, if you see positive, they are positive. There are no tariff barrier. Plan your work in 2 days in advance. Then there is no tariff. So, like, while if there is some delay, there are some like files that we are normally we face. It depends upon the relationship between you and the buyer. Normally, they don't penalize you. Sorry to say, except the Asian blood. They find opportunities to penalize you. Be careful. In starting, don't deal with the Asian blood, including this is off the record I'm talking. So, अगर आप किसी बायर से काम कर रही है, अगर जेन्युइन डिले है 5-10 दिन 15 दिन देर में, इफ इट इज बियॉन्ड, क्योंकि उनकी भी एक सेलिंग सीजन है, दे हैव टू पुट द गुड्स ऑन द फ्लोर ड्यूरिंग दिस टाइम टू दिस टाइम इन ए सेल्फ। अगर आपका माल नहीं पहुँचेगा वो सेल्फ खाली रह जाएगी, अगर वो सेल्फ खाली रह जाएगी दे हैव नो रिप्लेसमेंट, तो वो तो बनाते नहीं है कुछ, दे डिपेंड अपॉन योर गुड्स, टू सर्टेन पॉइंट दे विल हेल्प वन टाइम टू टाइम, लेकिन आप हर बार बोलेंगे ऑर्डर किया भैया 3 हफ्ते का दे दो वो नहीं है, बट नॉर्मली दे हेल्प, दे हेल्प, लेकिन प्लान इट बिफोर एंड यू नो दिन। Thank you very much for listening to me. Thank you so much, Dr. Mahadia sir. It was an eye-opener for all of us. And I must tell you that had I listened to you or attended some this kind of a lecture when I was a student, and I had that aspiration and motive of going into export business, I would have tread on that path. But I do not regret. I am in a very good profession, I am enjoying it. But I do see it as a very good avenue for all my upcoming students. Now that you have such kind of a mentor with you, he's ready to support you in every way, and we'll have a very good seminar and very extensive discussion on how to go about things if you are really interested in exports, which is a very good avenue for your career. Thank you so much, sir, for telling us from scratch what is meant by export, how to go about exports, how to get the license, and how, what are the different avenues, what are the different fields, and he's leaving behind so many things that we can go through and again prepare for that upcoming seminar, which with the promotion of permission of the Vice Chancellor sir, we will be arranging. In fact, this whole idea of this lecture and was of our Honorable Vice Chancellor sir, and it has
been finally come, it has come true. And my addition was only that we can make it a lecture series on entrepreneurship, because that is the field that we need to explore. Thank you so much for coming and doing this conversation. Now I request our Dean of Students' Welfare to give her, share her views on this very, very prominent topic of exports, which most of us are not very much aware of. Thank you. आदरणीय डीसी सर, हमारे स्पीकर सर, रजिस्ट्रार सर, प्रवीण जी, गेस्ट, हमारे जितने कलीग्स हैं, स्टूडेंट्स, प्रेस, मीडिया, इंटरप्रेन्योरशिप पे सर मैं कुछ कहना चाहूँगी, जिसको हम लोग इकोनॉमिक से बिल्कुल सीधे साधे भाषा में साहसी कहते हैं। आपने कहा ना कि टाटा बिरला, हम लोग बचपन में उन्हीं का नाम जानते थे, अभी के तो मेरे पिताजी कहते थे कि ये लोग क्यों इतना काम करते हैं, मेरे पास तो इतना पैसा रहता तो मैं चादर तान के सो जाता। नहीं, यही साहसी है जो रिस्क लेते हैं, और ऐसा ये क्यों करते हैं, पैसा कमाने के लिए नहीं करते, इसमें इनको आनंद आता है। हम लोग इकोनॉमिक्स में लाभ के सिद्धांत में ये समझाते हैं। सुम्पीटर ने कहा कि इनोवेशन करो, और क्यों करो, क्योंकि उसमें उनको मजा आता है, और रिस्क लेना बहुत बड़ी बात होती है। हम लोग जो लीक पे चलते हैं ना, उसे नौकरी करते हैं, जैसा प्रवीण जी बेटा, हम लोग टीचर्स के हमेशा गुट गुट में रहते थे, तो हमने नौकरी की। यद हमारे एक बच्चा था, लड़का साथ में सिक्स सेवन में पढ़ता था, वो रोज टीचर से पिटाई खाता था, और आज इन्वेस्टमेंट मार्केट में उसका बहुत बड़ा नाम है। सर, आप साहित्य के जानकार हैं, कविता हमारे यहाँ कही गई है, लीक लीक गाड़ी चले, लीक ही चले कपूर, लीक छोड़ तीन चले शायद से सफू। साहसी, अभी तो सर एक्सपोर्ट हम लोग बड़ी बात है, साहसी बनने के लिए मार्केट को समझना चाहता है। अभी चाय आए ना, उसी से मेरे दिमाग में एक बात आई, आज चाय के बिना हमारी जिंदगी अधूरी है, और लेकिन चाय को भारत में पॉपुलर बनाने के लिए बहुत कोशिश की गई। जो बड़े बड़े चौक चौराहे होते थे वहाँ पर लोग फ्री चाय पिलाते थे, चाय का वो चढ़ा रहता था पतीला, चाय पिलाते थे, और जब वो पीते थे लोग उसको बहुत गलत, चाय पीना जैसे अभी हम लोग ना ड्रग उसको बुरा मानते थे, उस समय चाय पीना भी बुरा मानते थे, और जब वो लोग घर जाने लगते थे तो उनको पुड़िया में चाय पत्ती चीनी दी जाती थी, और उस समय मिल्क पाउडर का चलन नहीं था, तो घर जाके दूध खरीदे इसके लिए उनको 5 पैसा दिया जाता, और कि जाइए और चाय बनाइए और पीजिए। और आज चाय के बिना क्या हम कल्पना कर सकते हैं अपनी जिंदगी, चाय पर चर्चा। वे लोग के दिमाग को समझना पड़ता है, कृष्ण भगवान को जानते हैं ना, वो उनको पाला था यशोदा ने, और जब वो देवकी के पास चले गए तो यशोदा ने एक संदेश भेजा, संदेशा देवकी से कहियो जाए, प्रात होत मेरे लाड लड़े थे, मक्खन रोटी खाते हैं, उन्होंने देवकी को संदेशा दिया। और इसको धीरे धीरे हमने कैसा बदला, आज बच्चे खेलते हैं भूख लगती है, वो आके कहते हैं मम्मी भूख लगी है, और मम्मी क्या कहती है, बस 2 मिनट। हमने मार्केट की सोच को बदल दिया, और सर आपने नाम लिया कुरियन, जिन्होंने ये जो दूध व्यवसाय से जुड़े लोग हैं इनको बदला, स्वामीनाथन का नाम जो कंट्रीब्यूशन हम भूल नहीं सकते, हरित क्रांति जिन्होंने लाई है। और सर मेरा निवेदन है कि जैसे जय जवान जय किसान के भावना को लोगों तक पहुंचाने के लिए उपकार फिल्म बनी जो आम लोग जान सके, दूध क्रांति को बताने के लिए मंथन फिल्म बनी, उसी तरह सिल्क से जो जुड़ी समस्या है उसको बताने के लिए भी कोई फिल्म बनाई जाए, क्योंकि साहित्य और फिल्म वही तो साहसी बनिए, समाज में लाइए आइए। यदि DSW में 2 लाइन आप लोगों को कहना चाहूँगी, साहसी है सोना नहीं है, जैसे स्पोर्ट्स में जाते हैं बोल रहे हैं कि छुट्टी हुई इसलिए स्पोर्ट्स में नहीं आए, लेकिन नॉक बेटा हमेशा आपको जाए, आर्मी अगर सो जाए तो क्या होगा, अगर हमारी सेना सो जाए 5 मिनट की बॉर्डर पर क्या होगा, आप जानते हैं,
ये कहना आराम की तुम भूल भुलैया में न भूलो, सपनों के हिंडोलों पे मगन हो के न झूलो, अब वक्त आ गया मेरे हंसते हुए फूलो, उठो छलांग मार के आकाश को छू लहरा के for your comments on this topic. In fact, an entrepreneur is a person who dares to move into the domain of the mysteries, mysterious. So, वो बनने के बाद इन्होंने अभी बताई और हम लोग सब ये प्रयास करेंगे अपने अपने रूप में. हम लोग सब entrepreneurs हैं. ये आवश्यक नहीं है कि हम export करें या कोई चीज़ को बेचें तो ही हम entrepreneur होंगे. अगर हम अपने एजुकेशन सिस्टम में भी अगर कुछ नया कुछ करने का प्रयास करें देन ऑल्सो आई एम एन एंटरप्रेन्योर. तो एवरीबडी शुड बी एन एंटरप्रेन्योर बाय हार्ट एंड शुड ट्राई टू फॉलो दैट. आफ्टर दिस वी आर गोइंग टू एज वी हैव जस्ट डिसाइडेड एंड इट वाज अगेन द फ्रैगमेंट ऑफ इमेजिनेशन ऑफ आर प्रेजेंट वाइस चांसलर सर प्रोफेसर डॉक्टर पवन कुमार पोद्दार दैट इफ सच अ नाइस एंड ग्रेट पर्सनैलिटी इज कमिंग हियर एंड ही इज द leading authority in his organization, Indian Silk Export and Promotion Council, why not have an MOU with him? And as we have just seen, the way he is ready to cooperate with this organization, we have already prepared, and in fact, sir has himself got it prepared, the MOU, which can be altered a little bit later on if need be. But at present, we'll take this opportunity to get the MOU signed by the two dignitaries here. Thank you, sir. Please, on the dais. प्रोग्राम है तो उसकी पूर्व संध्या पे हम भी आपका वाइस चांसलर के परमिशन साथ है कि हम लोग आज प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे. प्रवीण जी को से गुजारिश है वो आए और एनएसएस का बोलेगा तब गाड़ी पहले अभी बहुत अभी शुरू होगा तब अभी अभी निकल रहा है. जैसा कि अभी हमारे एनएसएस कोऑर्डिनेटर
PBMKU के डॉक्टर मौसूफ ने अभी बताया कि कल हमारा संविधान दिवस है। मैंने आज ही का नाम ले लिया था क्योंकि सुबह सुबह एक DIG साहब का फ़ोन आया कि आज संविधान दिवस है और मुझे कुछ बोलना है, कुछ टिप्स दीजिए। इसलिए मैं भी उस मेंट ऑफ माइंड में था। खैर एनीवे, अभी हम ओथ लेंगे। प्रियम्बल जो हमारे संविधान की प्रस्तावना है उसका ओथ लेंगे और आप government.nic.in में जाकर जरूर इस प्रस्तावना को दोबारा पढ़ेंगे जाकर, और आपको एक सर्टिफिकेट गवर्नमेंट के द्वारा मिलेगी जो कि हमारे लिए अच्छा होगा। तो लेट्स स्टार्ट। We the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic, republic, and to secure to all its citizens justice, social, economic, and political liberty of thought, expression, belief, faith, and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November, it was 1949 that it was passed, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. Ye dhanyavaad. तो आज की जो आज का जो ये कार्यक्रम था, ये हमारे लिए सचमुच में आई ओपनर था और हम इस श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे बिकॉज इट इज़ अ लेक्चर सीरीज, और सर से भी हम एडवाइस लेंगे कि इस टॉपिक पे और अच्छे कौन वक्ता आ सकते हैं। अपने ITISM के भी मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के प्रोफेसर्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी झारखंड और जितने लोगों से हम बात कर सकते हैं, जानते हैं, उनको इन्वाइट करके सचमुच में इस श्रृंखला को हम आगे बढ़ाएंगे और आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा ये। अब मैं अपने रजिस्ट्रार साहब जो प्रोफेसर डॉक्टर कौशल कुमार जी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो वोट ऑफ थैंक्स के लिए आए। लेक्चर सीरीज के की स्पीकर डॉक्टर बिमल सर के प्रति मैं आभार व्यक्त करता हूं। मैं उनको धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपने 1000 किलोमीटर से ऊपर चल के और एक मीटिंग अटेंड करने के लिए आपने रांची में आया और हमारे माननीय कुलपति महोदय के आग्रह पर आपने हमारे बच्चों के बीच अपना स्पीच देने का काम किया। मैं आपके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद देना चाहूँगा। आपके स्पीच से हमारे बच्चे बहुत ही लाभान्वित होंगे। मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा, धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा अपने माननीय कुलपति महोदय का, जिन्होंने 20 अक्टूबर DP वैकेशन के समय में कुलपति के रूप में योगदान देने का काम किया और उनका कार्यकाल अभी 1 महीना भी नहीं पूरा हुआ। 1 महीना मतलब सर ने 20 अक्टूबर को योगदान देने का काम किया और उसके DP वैकेशन था, पुनः कुछ दिनों के लिए यूनिवर्सिटी खुला और पुनः दीपावली और छठ का वैकेशन हो गया, तो सर का अभी 1 महीना भी पूरा नहीं हुआ। हम लोग याद करें, सर के योगदान देने के बाद सर ने पदाधिकारियों के साथ, विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों
डी हेड प्रिंसिपल के साथ मीटिंग करने का काम किया था और इस मीटिंग में उन्होंने हम लोगों को यह टास्क देने का काम किया शॉर्ट टर्म मिडिल टर्म और लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म उन्होंने रखा 3 महीने का, मिडिल टर्म साल भर का और लॉन्ग टर्म जो है साल भर से ऊपर का रखा। और उसमें उन्होंने हम लोग को हेड को कहने का काम किया जो कि इस शॉर्ट टर्म में हर एक विभाग से कम 5 विभाग में लेक्चर सीरीज होना चाहिए। मैं सर आपको विशेष रूप से ध्यान देना चाहता हूँ, हमको एज ए रजिस्ट्रार जैसा मालूम है जो कि अभी तक शायद लगता है 5 सब्जेक्ट में से किसी सब्जेक्ट का लेक्चर सीरीज की शुरुआत नहीं हुई और आपने 1 महीना भी नहीं हुआ और लेक्चर सीरीज का शुरुआत कर दिया, लेक्चर सीरीज का वर्ड करवा देने का काम किया। मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ, आपका स्वागत करता हूँ। मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा धनबाद शहर के कोने कोने से आए हुए उद्योगपतियों का जो उद्योग से जुड़े हुए हैं और अपने उद्योग का कार्य छोड़ करके और हमारे स्पीकर का हमारे बच्चों के साथ एक्सपोर्ट से संबंधी जो स्पीच देने का काम किया और आपने आके अपना बहुमूल्य समय देने का काम किया, मैं आपके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ, आपका धन्यवाद आपको प्रति ज्ञापित करता हूँ। चाहूंगा मीडिया के बंधुओं का जो कि आपने आकर के अपना बहुमूल्य समय देने का काम किया। मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगा अपने सभी संकाय अध्यक्षों का, मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगा अपने सभी विभागाध्यक्षों का जो कि आपने आकर के और अपना बहुमूल्य समय यहां देने का काम किया। मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगा अपने बच्चों का जिन्होंने धैर्यपूर्वक घंटा से ऊपर बैठ करके और एक्सपोर्ट से संबंधी जो व्याख्यान देने का हमारे की स्पीकर ने देने का काम किया और आपने धैर्यपूर्वक सुनने का काम किया, निश्चित रूप से आप इस व्याख्यान से लाभान्वित होंगे। मैं आपका स्वागत करता हूँ, आपके धैर्यता के लिए, आपके अस्थिरता के लिए, आपके शांति प्रिय होकर बैठने के लिए पुनः मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। मैं धन्यवाद देता हूँ सारे जो प्रिंसिपल यहाँ आए हुए हैं उनके प्रति मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा सभी विभाग के शिक्षकों का जिन्होंने आपने यहाँ बैठ के एक्सपोर्ट पर जो स्पीच व्याख्यान हुआ उसको धैर्यपूर्वक आपने भी सुनने का काम किया, हम लोग भी इस व्याख्यान से निश्चित रूप से लाभान्वित होंगे। और लास्ट में मैं सबसे अधिक धन्यवाद देना चाहूँगा प्रवीण जी को, IQAC कोऑर्डिनेटर को। 23 तारीख को हम लोग का विश्वविद्यालय खुला, खुलने के बाद हम लोग 23 तारीख को आए और 25 तारीख को आज हम लोगों का ये लेक्चर सीरीज 1 होने जा रहा है। सर आए 23 तारीख को, हम लोग बैठे 24 तारीख को, मेहनत करके प्रवीण जी जो है और सत्यम जी ने भी सर के साथ बैठ करके और इस प्रोग्राम को सफल बनाने का काम किया है। मैं विशेष रूप से प्रवीण जी को धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा, अभिनंदन व्यक्त करना चाहूँगा। मैं पुनः सभी लोगों को धन्यवाद ज्ञापित और एक छुटकर हमारे बड़े भाई पूर्व TSW सर SK सिन्हा सर, बड़े भाई जो कि अभी कुछ दिन पहले रिटायर हुए हैं और सौभाग्य की बात है हम लोगों के लिए जो कि हम लोगों के बीच में यहाँ उपस्थित हैं और अपने सारे विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, जय भारत। साहब का
धन्यवाद ज्ञापन इतना जोरदार था और बार बार मुझे लग रहा था कि परंतु में वो कसर उन्होंने पूरा ही कर दी था। एक व्यक्ति का नाम भूल गया है कि नहीं, कई ऐसे लोग हैं जो इस कार्यक्रम को करने में सफल बनाए हैं और हमारे रिजवान साहब उसमें से एक हैं जो बिल्कुल लगे हुए हैं और हमारे सौरभ भी हैं। तो इस तरीके से सभी स्टाफ ने मिलकर इसे सफल किया है। मुझे जितना इन्होंने महत्व दिया एक्चुअली मैं उतना महत्व का पात्र नहीं हूँ, मैंने बस कोऑर्डिनेट किया है, सब इमेजिनेशन सर का है और हमें उसको बस फलित कर दिया। तो बहुत बहुत अच्छा लगा आप सबों का ये सराहनीय जो प्रोग्राम हुआ हम लोगों का और आशा है कि ये अग्रे सरद सर्वदा का हम लोग ये इसको फॉलो करें और आगे बढ़ें, आगे करके दिखाएं और प्रूव करें मवाडिया साहब को कि हमने सिर्फ भाषण नहीं दिया है यहाँ, हमने कुछ किया है। और अगर हर साल हम लोग 8-10 एंटरप्रेन्योर्स यहाँ से बनाकर इनको लिस्ट भेजें तो हमारे लिए भी एक चैलेंजिंग टास्क होगा और उसके लिए हमारे जो कई इंडस्ट्रीज़ यहाँ बैठे हैं आप लोग नहीं जानते होंगे, मैं उनको अच्छी तरह से जानता हूँ जिनका बहुत बड़ा योगदान है धनबाद क्षेत्र के इंडस्ट्रियलाइजेशन में, वो हम लोगों को बहुत सपोर्ट करेंगे, उसमें से महेंद्र अग्रवाल जी एक हैं और लोगों का नाम मैं भूल रहा हूँ लेकिन मैं तुम्हें जानता हूँ, इनके सहयोग से हम लोग बहुत अच्छे काम कर सकेंगे। बच्चों के लिए एक सूचना है, ये 31 तारीख को नोटिफिकेशन कर देंगे सर जी, 10 बजे से लेकर के और 11 के बीच बच्चों के लिए लिफ्ट चालू रहेगा, जो हमारे छात्र हैं उनके लिए 10 से 11 और 3 से 4 ये 2 घंटा, 1 घंटा शुरू में 1 घंटा जाने में ये लिफ्ट खुला हुआ रहेगा, ये नोटिफिकेशन भी हो जाएगा 30 तारीख को, ये 1 तारीख से लागू होगा। मेरा बस एज IQAC कोऑर्डिनेटर मेरी बस आपसे एक प्रार्थना है कि हर विभाग एक लेक्चर सीरीज का प्रोग्राम शेड्यूल जल्द से जल्द हो सकता है तो दिसंबर माह के प्रथम सप्ताह में IQAC सेल को सबमिट करें ताकि हम लोग उस पर आगे अच्छा प्लानिंग करके और अच्छे प्रोग्राम्स कंडक्ट करा सकें। ये हर विभाग का दायित्व है कि हम अपने विश्वविद्यालय के लिए अच्छा से अच्छा काम करें ताकि NAC में हमें अच्छा से अच्छा ग्रेड मिल सके। अब हम राष्ट्रीय गान के लिए, नेशनल एंथम के लिए खड़े होंगे। जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा, तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मांगे